ਫਰਜ਼ ਹੈ ਕਿ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਬਾਣੀ 'ਚ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਬਾਬਾ ਬੁੱਢਾ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ। ਮੈਂ ਉਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਹੋਰ ਅੱਗੇ ਬੇਨਤੀ ਕਰਨੀ 'ਚ ਮਨ ਚਾਹੇਗਾ ਜੀ, ਇਹ ਦੇਹ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਣ ਲੱਗ ਪਈ। ਇਸੇ ਕਾਰਨ ਕਰਕੇ ਕਈ ਸੱਜਣਾਂ ਨੇ ਇਤਿਹਾਸ ਤੋਂ ਮੂੰਹ ਮੋੜ ਲਿਆ। ਅਸੀਂ ਸ਼ਬਦ ਨੂੰ ਮੰਨਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਇਹ ਦੇਹ ਵਾਲੀਆਂ ਕਹਾਣੀਆਂ ਨਹੀਂ ਸੁਣਦੇ, ਪਰ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਮੰਨਣ ਵਾਲਿਓ, ਇੱਕ ਉਦਾਹਰਨ ਮੈਂ ਹੋਰ ਦੇਣਾ। ਅਸੀਂ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਜਦੋਂ ਪਾਠ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਬਾਣੀ 'ਚ ਇੱਕ ਸ਼ਬਦ ਹੈ ਸੋਠ ਰਾਗ ਵਿੱਚ, ਉਸ ਵਿੱਚ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਨੇ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਮੈਂ ਸਮਾਂ ਲੈ ਰਿਹਾ, ਮੈਂ ਇਤਿਹਾਸ ਤੋਂ ਭਰਾ ਨਹੀਂ ਹੋਵਾਂਗਾ, ਉਸ ਵਿੱਚ ਸਤਿਗੁਰੂ ਨੇ ਸਾਰੀਆਂ ਉਦਾਹਰਨਾਂ ਪੁਰਾਣਕ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ। ਕਿਉਂਕਿ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਨੂੰ ਬਖਸ਼ ਦਿਆ ਜੀ, ਇੱਕ ਭਾਈ ਲਾਲੋ ਜੀ, ਇੱਕ ਭਾਈ ਮਰਦਾਨਾ ਜੀ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਆਉਂਦਾ, ਇੱਕ ਮਰਨਾ ਜਾਪੀ ਮੂਲਿਆ ਜ਼ਿਕਰ ਆਉਂਦਾ, ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਮੈਂ ਭੁੱਲਾਂ ਨਾ, ਇਦੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤਾਂ ਜ਼ਿਕਰ ਉਸ ਵਕਤ ਦੇ ਵਰਤਮਾਨ ਦਾ ਕਿਸੇ ਦਾ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਵੇਲੇ ਬਾਬਾ ਬੁੱਢਾ ਸਾਹਿਬ, ਭਾਈ ਗੁਰਦਾਸ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੌਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿੰਨੇ ਕਮਾਈ ਵੱਲ ਹੋ ਗਏ, ਪਰ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜਦੋਂ ਪੂਰਬ 'ਚ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਪੂਰਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਗਾਥਾਵਾਂ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਹਾਣੀਆਂ ਜਿਹਨੂੰ ਉਹ ਸਮਝਦੇ ਨੇ, ਗੁਰੂ ਪੂਰਬ ਦੀਆਂ ਕਹਾਣੀਆਂ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝਾਉਂਦੇ ਪਏ। ਗੱਲ ਉੱਥੇ ਵੀ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਸ਼ਰੀਰਾਂ ਦੀ, ਸ਼ਬਦ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਾਂਗਾ, ਅਰਥ ਆ ਬੜੇ ਸੌਖੇ ਨੇ। ਸ਼ਬਦ ਕਹਿ ਮਨ ਰੇ ਪ੍ਰਭ ਕੀ ਸਰਨ ਵਿਚਾਰੋ, ਇਹ ਸਿਰਫ ਇਸ ਤੁਕ ਦੇ ਦੁਆਲੇ ਹੈ ਸਾਰਾ ਸ਼ਬਦ। ਮਨ ਰੇ ਪ੍ਰਭ ਕੀ ਸਰਨ ਵਿਚਾਰੋ, ਜੇ ਸਿਮਰਤ ਗਨਕਾ ਸੀ ਉਧਰੀ, ਜਿਸ ਦਾ ਸਿਮਰਨ ਕਰਕੇ ਗਨਕਾ ਵਰਗੀ ਦਾ ਉਧਾਰ ਹੋ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਉਸ ਕਹਾਣੀ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਬੜੀ ਪੁਰਾਤਨ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਸ਼ਬਦਾਂ ਵਿੱਚ ਵਾਰ ਵਾਰ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਪੁਰਾਤਨਤਾ ਨੂੰ ਵਰਤਮਾਨ ਵਿੱਚ ਬਦਲ ਦਿੱਤਾ। ਉਹ ਸ਼ਬਦ ਭਾਵੇਂ 500 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਹਾ, ਪਰ ਉਹਦੇ ਅਰਥ ਅੱਜ ਵੀ ਵਰਤਮਾਨ ਵਿੱਚ ਨੇ। ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਜੀ ਇਹ ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਕਹਾਣੀਆਂ। ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਜੇ ਸਿਮਰਤ ਗਨਕਾ ਸੀ ਉਧਰੀ, ਇਹ ਪੁਰਾਤਨਤਾ ਹੈ, ਤਾਂ ਕੋ ਜਸ ਉਰ ਧਾਰੋ। ਮੈਂ ਵੀ ਅੱਜ ਕਹਿ ਰਿਹਾ, ਮਨਾ ਤੂੰ ਉਹਦੇ ਜਸ ਨੂੰ ਧਾਰਨ ਕਰ, ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਤੋਂ 200 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜਾ ਕਥਾ ਕਰਕੇ ਗਿਆ ਹੋਵੇਗਾ ਉਹਨੇ ਵੀ ਇਹੀ ਅਰਥ ਕੀਤੇ ਉਹਨੇ ਵਰਤਮਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਫਿਰ ਅਰਜ਼ ਕਹਿ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਵਰਤਮਾਨ ਤੋਂ ਨਿਕਲ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਸ਼ਬਦ। ਤਾਂ ਕੋ ਜਸ ਉਰ ਧਾਰੋ, ਅਟਲ ਭਇਓ ਧਰੂ ਜਾ ਕੈ ਸਿਮਰਨ, ਅਰ ਨਿਰਭੈ ਪਦ ਪਾਇਆ। ਇਹ ਪੁਰਾਣੀ ਗਾਥਾ ਹੈ। ਦੁੱਖ ਹਰਤਾ ਇਹ ਬਿਦ ਕੋ ਸਵਾਮੀ, ਤੈਂ ਕਾਹੇ ਵਿਸਰਾਇਆ। ਹੁਣ ਤੈਂ ਸ਼ਬਦ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸੰਬੋਧਨ ਕੀਤਾ, ਉਦਨ ਵੀ ਵਰਤਮਾਨ ਸੀ, ਸਦੀਆਂ ਲੰਘ ਗਈਆਂ। ਅੱਜ ਉਹ ਸ਼ਬਦ ਮੇਰੇ ਤੁਹਾਡੇ ਜਦੋਂ ਪੜ੍ਹਾਂਗੇ ਉਹ ਸਾਡੇ 'ਤੇ ਵਰਤਮਾਨ ਦੇ ਅਰਥ ਰੱਖੇਗਾ, ਤੈਂ ਕਾਹੇ ਵਿਸਰਾਇਆ। ਅੱਗੇ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਜਬ ਹੀ ਸ਼ਰਨ ਗਈ ਕਿਰਪਾ ਨਿਧ, ਪੁਰਾਤਨ ਕਹਾਣੀ ਹੈ। ਗਜ ਗਰਾਹ 'ਤੇ ਛੂਟਾ, ਮੈਂ ਮਾਂ ਨਾਮ ਕਹਾ ਲਉ ਬਰਨੂ, ਰਾਮ ਕਹਿਤ ਬੰਧਨ 'ਤੇ ਟੁੱਟਾ। ਅਜਾਮਲ ਪਾਪੀ ਜਗ ਜਾਨੇ, ਨਿਮਖ ਮਾਏ ਨਿਸਤਾਰਾ, ਨਾਨਕ ਕਹਿਤ ਚੇਤ ਚਿੰਤਾ ਮਨ ਤੈ ਪੀ ਉਤਰੈ। ਪਰ ਮੇਰੀ ਸਿਰਫ ਬੇਨਤੀ ਇਹ ਸੀ, ਮੈਂ ਕੋਈ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਕਹਾਣੀ ਸੁਣਾਉਣ ਲੱਗਾ, ਕਿ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਵਿੱਚ ਜਿੰਨੀਆਂ ਪੁਰਾਣਕ ਉਦਾਹਰਨਾਂ ਨੇ ਉਹਦੇ ਜਦੋਂ ਅਰਥ ਕਰਾਂਗੇ ਉਹ ਵਰਤਮਾਨ ਵਿੱਚ ਆਉਣਗੇ। ਇਹੀ ਕਾਰਨ ਕਿ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ, ਥੋੜ੍ਹੀ ਆਵਾਜ਼ ਥੋੜ੍ਹੀ ਕਰ ਦੇ, ਬਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਘਟਾਤੀ। ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਬਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਪੁਰਾਤਨਤਾ ਹੈ ਉਹ ਅਰਥ ਵਰਤਮਾਨ ਵਿੱਚ ਨੇ। ਇਹੀ ਕਾਰਨ ਕਿ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਬਾਣੀ ਸਰਬਕਾਲੀ ਸਰਬਦੇਸ਼ੀ, ਹਰ ਵਕਤ ਹੀ ਇਹ ਕਾਇਮ ਰਹੇਗੀ, ਇਹਨੂੰ ਕੋਈ ਝੁਠਲਾ ਨਹੀਂ ਸਕੇਗਾ। ਅਗਲੀ ਬੇਨਤੀ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਕਰਨ ਲੱਗਾ, ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਦੇਹ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਮਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਅਸੀਂ ਜਿੰਨੇ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਸਾਰੇ ਇੱਕੋ ਗੱਲ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਭਈ ਪ੍ਰਾਪਤ ਮਾਨੁਖ ਦੇ ਹੁਰੀਆ, ਫੱਫਾ ਫਿਰਤ ਫਿਰਤ ਤੂੰ ਆਇਆ, ਦੁਰਲੱਭ ਦੇ ਕਲਯੁਗੋਂ ਮੈਂ ਪਾਇਆ। ਕਿੱਡੀ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਕਹੀ, ਦੁਰਲੱਭ ਦੇ ਕਿਹਾ ਜਿਹਨੂੰ ਨਿੰਦ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਬਾਬਾ ਜੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਬੀਰ ਮਾਨਸ ਜਨਮ ਦੁਲੰਭ ਹੈ, ਖੋਏ ਨਾ ਬਾਰ ਹੈ ਬਾਹਰ, ਚਿਰੰਕਾਲੇ ਦੇ ਸੰਜਰੀਆ, ਮਿਲ ਜਗਦੀਸ਼ ਮਿਲਣ ਕੀ ਬਰੀਆ। ਮੈਂ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ ਅਰਥ ਇਹਦੇ ਰਿਪੀਟ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਵਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਲਾਈਵ ਚੱਲਦਾ ਗਿਆਨ ਤਾਂ ਉਹੀ ਹੁੰਦਾ ਜੀ। ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ 'ਚ ਇਸ ਢਾਂਚੇ ਲਈ, ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਢਾਂਚੇ ਲਈ ਜਿਹਨਾਂ ਸ਼ਬਦਾਂ ਦੀ ਵਰਤੋਂ ਕੀਤੀ, ਦੇਹ ਗਾਤ ਕਾਇਆ ਅਤੇ ਸਰੀਰ, ਤਕਰੀਬਨ ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਵਰਤਿਆ, ਸਰੀਰ ਕਾਇਆ ਗਾਤ ਅਤੇ ਦੇਹ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਸੀ ਪ੍ਰਿਆਵਾਚੀ ਸਮਾਨ ਅਰਥ ਇੱਕੋ ਜਿਹਾ ਰਹਿਣਗੇ। ਜੇ ਮੈਂ ਦੇਹ ਸ਼ਬਦ ਆ ਜਾਏਗਾ ਇਹਦੇ ਅਰਥ ਕਰ ਦਿਆਂਗਾ ਸਰੀਰ, ਸਰੀਰ ਆ ਜਾਏਗਾ ਇਹਦੇ ਅਰਥ ਕਰ ਦਿਆਂਗਾ ਕਾਇਆ। ਪਰ ਜਦੋਂ ਇਸ ਸਰੀਰ ਦੇ ਕਾਇਆ ਗਾਤ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਗੁਣ ਔਗਣ ਨੇ
ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਜਾਵਾਂਗੇ। ਸਰੀਰ ਦੇ ਅਰਥ ਗਾਤ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੇ, ਅਤੇ ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ ਗਾਤ ਦੇ ਅਰਥ ਦੇਹ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੇ। ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਇਸ ਬੇਨਤੀ ਨੂੰ, ਕਿਉਂਕਿ ਦੇਹ ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਦੇਹੂ ਧਾਤੂ ਤੋਂ ਬਣਿਆ। ਉਕਤਾਇਓ ਨਾ, ਮੇਰੀ ਬੇਨਤੀ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਸਾਖੀ ਵੱਲ ਬੜੀ ਛੇਤੀ ਆਪਾਂ ਆਕਰਸ਼ਿਤ ਹੋਣਾ। ਦੇਹੂ ਧਾਤੂ ਤੋਂ ਬਣਿਆ, ਜਿਹਦਾ ਅਰਥ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਨਿਰੰਤਰ ਵਿਕਾਸ ਕਰੇਗਾ। ਦੇਹ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਇਹਨੇ ਵਿਕਾਸ ਕਰਨਾ, ਇਹਨੇ ਨਿਰੰਤਰ ਤਰੱਕੀ ਕਰੀ ਜਾਣੀ। ਜਿਸ ਦਿਨ ਨਿੱਕਾ ਜਿਹਾ ਸੈੱਲ ਸੀ, ਉਸੇ ਦਿਨ ਦੇਹ ਬਣ ਗਈ ਹੈ। ਭਾਵਾਂ ਕਿ ਢਾਂਚਾ ਬਣਦਿਆ 6 ਮਹੀਨੇ ਲੱਗੇ ਨੇ, ਇਹ ਵਿਕਾਸ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪਈ। ਇਹ ਵਿਕਾਸ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ, ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਮਾਨਸਿਕ ਤੌਰ 'ਤੇ ਵਿਕਾਸ ਨਾ ਕਰਨ, ਦੇ ਮਨ ਦੀ ਵੇਟ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ, ਉਹ ਮਨ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਵੀ ਵਿਕਾਸ ਕਰੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਇਸ ਨੂੰ ਫਿਰ ਸੁਣੋ, ਜਿਹੜੇ ਮੰਦ ਬੁੱਧੀ ਨੇ, ਕਈ ਬੱਚੇ ਐਸੇ ਮਿਲਣਗੇ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਹਰਕਤਾਂ ਕਰਨਗੇ, 4-5 ਸਾਲ ਵਾਲੇ ਨਿਆਣੇ ਦੀਆਂ, ਦਾੜਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਆਇਆ ਜੀ, ਮਾਂ ਬਾਪ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਤੁਰੇ ਫਿਰਦੇ ਆ, ਉਹ ਬੋਲਣਗੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਵੇਂ ਬੱਚਾ ਤਤਲਾ ਕੇ ਬੋਲਦਾ ਹੈ। ਦੇਹ ਨੇ ਇਹ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਕਿ ਬੰਦਾ ਮਾਨਸਿਕ ਤੌਰ 'ਤੇ ਵੀ ਵਿਕਾਸ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਿ ਨਹੀਂ। ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਕੌਮੇ ਵੀ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਉਹ ਹਸਪਤਾਲ ਦੇ ਬੈੱਡ 'ਤੇ ਪਈ ਹੋਈ ਬੋਡੀ ਵੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਵਿਕਾਸ ਕਰੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੇਸ ਚਿੱਟੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ। ਇਹਨੂੰ ਦੇਹ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਨਿਰੰਤਰ ਵਿਕਾਸ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ। ਦੂਸਰੀ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗਾ, ਸਰੀਰ, ਚਲੋ ਗੁਰਬਾਣੀ 'ਚ ਸ਼ਬਦ ਸਰੀਰ ਹੀ ਆਇਆ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਸਰੀਰ ਪੜ੍ਹ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਇਹ ਸਰੀਰ ਕਿਉਂ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ? ਦੇਹ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ ਵਿਕਾਸ ਕਰਨਾ, ਤਾਂ ਦੇਹ ਕਿਹਾ। ਸਰੀਰ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਸਾਡੇ ਸਰੀਰ ਵਿੱਚ ਇਸ ਢਾਂਚੇ 'ਚ ਰੋਜ਼ ਟੁੱਟ ਭੱਜ ਰਹਿੰਦੀ, ਕਿੰਨੇ ਸੈੱਲ ਬਣਦੇ ਨੇ, ਕਿੰਨੇ ਟੁੱਟਦੇ ਨੇ। ਇਹ ਸਰੀਰ ਤਾਂ ਕਿਹਾ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਦੋ ਕੰਮ ਚੱਲਦੇ ਨੇ, ਸ਼ੀਰਨ ਔਰ ਅਕਸ਼ੀਰਨ। ਟੁੱਟ ਵੀ ਰਿਹਾ, ਟੁੱਟੇ ਹੋਏ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਹੀ ਜੋੜੀ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਹੱਡੀ ਟੁੱਟਦੀ ਹੈ, ਰਾੜ ਪਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਪਲਸਤਰ ਲਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਉਹ ਕਿਹੜੀ ਤਾਕਤ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਟੁੱਟੀ ਹੋਈ ਨੂੰ ਕੁਝ ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਣੇ ਆਪ ਜੋੜ ਦਿੰਦੀ ਹੈ? ਉਹ ਸਰੀਰ ਕਰਕੇ ਹੈ। ਤੀਸਰੀ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗਾ, ਕਾਇਆ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਇਹ ਹੱਡੀਆਂ ਦਾ ਢਾਂਚਾ ਹੈ। ਗਾਤ ਤਾਂ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ, ਇਹ ਸਕਿਨ ਦੇ ਥੱਲੇ ਇੱਕ ਗਾਰਾ ਲਾਇਆ ਰੱਬ ਨੇ, ਮਿੱਝ ਜਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ। ਮੈਂ ਆਪ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗਾ, ਇੱਕ ਦੇਹ ਦਾ ਰੂਪ ਹੈ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਵਿੱਚ ਵਿਸ਼ਈ, ਜਿਹਨੂੰ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਬਾਣੀ 'ਚ ਕਿਹਾ, ਇਸ ਦੇਹੀ ਅੰਦਰ 5 ਚੋਰ ਵਸੈ, ਕਾਮ ਕ੍ਰੋਧ ਲੋਭ ਮੋਹ ਅਹੰਕਾਰਾ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਲੁੱਟੈ ਮਨਮੁਖ ਨਹੀਂ ਬੂਝੈ, ਕੋ ਨਾ ਸੁਣੈ ਪੁਕਾਰਾ। ਇਹ ਦੇਹ ਦਾ ਇੱਕ ਸਰੂਪ ਹੈ ਜੀ, ਇਹ ਤਾਂ ਵਾਸ਼ਨਾ ਹੈ ਜਿਹਦਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਨੇ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ। ਜਿੱਥੇ ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿਹਾ ਮਾਨਸ ਜਨਮ ਦੁਲੰਭ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਬਾਬਾ ਅਬ ਨਾ ਬਸੂ ਹੈ ਗਾਓਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੰਗ ਬੜੇ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਕਿਉਂ? ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ, ਦੇਹੀ ਗਾਵਾ ਜੀਓ ਤਰ ਮਹਿਤੋ, ਬਸੈ ਪੰਚ ਕਿਰਸਾਨਾ, ਨੈਨੂ ਨਕਟੂ ਸਰਵਣੂ ਰਸਪਤ ਇੰਦਰੀ ਕਿਹਾ ਨਮਾ ਨਾ। ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਦੇਹ ਦਾ ਕੰਸੈਪਟ ਬਦਲ ਗਿਆ ਨਾ, ਵੇਖੋ ਇਹ 'ਚ ਨੱਕ ਕੰਨ ਅੱਖ 5 ਗਿਆਨ ਇੰਦਰੀ ਆ ਗਏ। ਨੈਨੂ ਨਕਟੂ ਸਰਵਣੂ ਰਸਪਤ ਇੰਦਰੀ ਕਿਹਾ ਨਾ ਮਾਨਾ, ਬਾਬਾ ਅਬ ਨਾ ਬਸੂ ਇਹ ਗਾਓਂ, ਮੈਂ ਇਸ ਦੇਹ 'ਚ ਨਹੀਂ ਬਸਣਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਨੂੰ 5 ਤੰਗ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਇੱਕ ਦੇਹ ਦਾ ਰੂਪ ਇਹ ਹੈ। ਦੂਸਰਾ, ਗੁਰਮੁਖੋ, ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਪਾਠ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਦੇਹ ਹਰਿਮੰਦਰ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ 'ਚ ਇੱਕ ਸ਼ਬਦ ਹੁੰਦਾ, ਹਰਿਮੰਦਰ ਇਹੋ ਸਰੀਰ ਹੈ ਗਿਆਨ ਰਤਨ ਪ੍ਰਗਟ ਹੋਏ, ਕਿ ਹਰਿਮੰਦਰ ਸੱਚਮੁੱਚ ਸਰੀਰ ਖਰੀ ਕਾ ਮੰਦਰ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਪ੍ਰਗਟ ਹੋਣਾ। ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇੱਕ ਸ਼ਬਦ ਕਿਹਾ, ਕਬੀਰ ਜਾਂ ਕੋ ਖੋਜਤੇ ਪਾਇਓ ਸੋਈ ਠੌਰ, ਸੋਈ ਫਿਰ ਕਹਿ ਤੂੰ ਕਹਿ ਪਾਇਆ, ਜਾਂ ਕੋ ਕਹਿਤਾ ਔਰ। ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂ, ਇੱਕ ਤਰੀਕਾ ਇਹ ਹੈ। ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਹੋਰ, ਇਸ ਦੇਹ 'ਚ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਹੈ, ਇਸ ਦੇਹ 'ਚ ਪਾਪ ਵੀ ਹੈ, ਇਸ ਦੇਹ 'ਚ ਪੁੰਨ ਵੀ ਹੈ। ਤਾਂ ਹੀ ਸਤਿਗੁਰੂ ਨੇ ਇੱਕ ਬਾਣੀ 'ਚ ਬਚਨ ਕਿਹਾ, ਨੌਨਿਧ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਪ੍ਰਭ ਕਾ ਨਾਮ। ਉੱਥੇ ਮਨ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ, ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ, ਦੇਹੀ ਮੈਂ ਇਸ ਕਾ ਵਿਸ਼ਰਾਮ, ਸੁਨ ਸਮਾਦ ਅਨਾ ਤੈਨਾਦ, ਕਹਿ ਨਾ ਜਾਈ ਅਚਰਜ ਵਿਸਮਾਦ। ਇੱਕ ਦੇਹ ਦਾ ਪੱਕ ਹੋਰ ਵੀ ਹੈ, ਜਲ ਕੀ ਭੀਤ ਪਵਨ ਕਾ ਥੰਬਾ, ਰਕਤ ਬੁੰਦ ਕਾ ਗਾਰਾ, ਹਾੜ ਮਾਸ ਨਾੜੀ ਕੋ ਪਿੰਜਰ ਪੰਖੀ ਬਸੈ ਵਿਚਾਰਾ। ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਪ੍ਰਮਾਣ ਤਾਂ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਗੁਰਮੁਖੋ, ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਦੇਹ ਇਹੋ ਹੈ ਜਿਸ ਦੇਹ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਪ੍ਰਗਟ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਤੁਸੀਂ ਰੋਜ਼ ਪਾਠ ਕਰਦੇ ਹੋ ਆਨੰਦ ਸਾਹਿਬ ਦਾ, ਦੋਸ਼ ਪੌੜੀਆਂ ਨੇ ਸਰੀਰ ਨੂੰ ਸੰਬੋਧਨ ਕਰਕੇ। ਇੱਕ ਹੈ ਇਹ ਸਰੀਰਾ ਮੇਰਿਆ, ਹਰ ਤੁਮ ਮੈਂ ਜੋਤ ਰੱਖੀ, ਤਾਤੂ ਜਗ ਮੈਂ ਆਇਆ, ਹਰ ਜੋਤ ਰੱਖੀ ਤੁਧ ਵਿੱਚ ਤਾਤੂ ਜਗ ਮੈਂ ਆਇਆ। ਉਸ ਤੋਂ ਅਗਲੀ ਪੌੜੀ, ਮਨ ਚਾਓ ਭਇਆ ਪ੍ਰਭ ਆਗਮ ਸੁਣਿਆ। ਤੀਸਰੀ, ਉਸ ਤੋਂ ਅਗਲੀ ਪੌੜੀ ਹੈ, ਇਹ ਸਰੀਰਾ ਮੇਰਿਆ ਇਸ ਜਗ ਮੈਂ ਆਏ ਕਹਿ, ਕਿਆ ਤੁਧ ਕਰਮ ਕਮਾਇਆ,
के कर्म कमाया तुद शरीरा जा तू जग में आया जिन हर तेरा मैं अर्थ नहीं कर रहा मैनू पता भी बड़े सरल शब्द ने जी के कर्म कमाया तो शरीरा जा तू जग में आया जिन हर तेरा रचन रचिया सो हर माना वसाया पर अगे याद रखो देह दी उपमा की गुरप्रसादी खरमन वसया पूर्व लिखिया पाया कह नानक ए शरीर परवान होवा है तो यह हड्डियां का ढांचा जी मेरी फिर बेनती है ढांचा स्वीकार हो जाता है कह नानक ए शरीर परवान होवा जिन सतगुर स्यों चित लाया मैं जिहड़ी आप नूं बेनती करनी देखो गुरु ग्रंथ साहिब नूं जदों पाठ करने मैं कहा कि कोई गुरसिख मिलता अज तो चलो इन्ना क हो गया एक तो इन्ना क चल पिया देह की पूजा वल अलारू हो गए दूजा इन्ना क चल गया देह का रज के खंडन किया गुरु साहब ने जेडे बंदे देह नूं तपा के दुख देंदे सन उन्होंने भी स्वीकार नहीं किया गुरु ग्रंथ साहब की बाणी जेडे देह नूं भोगां विच पै के गाल देंदे सन गुरु ने उन्होंने भी स्वीकार नहीं किया फिर अर्श सुनियो जेडे बंदे कहिंदे सन भी देह का की ये नाशवंत इहनूं दुख दिओ मैं इत्थों तक राणा बाबा फरीद साहब ने कहा तन तपै तनूर ज्यों बालन खड बलन पैरी थक्का सिर जुलां जे मूं पिरी मिलन मैं तन नूं इस तरह साड़ दियां जिवें तंदूर दे विच लकड़ां सड़दियां मैं खड्डियां साड़ दियां जे मेरे पैर थक जाण मैं सिर परने होके चलां बाबा जी ने अगे कह दिता ना इहदी व्याख्या कर दित्ती इहदा मतलब तन नूं कष्ट नहीं देना तन ना तपाए तनूर ज्यों बालन खड ना बाल सिर पैरी क्या फेरिया अंदर पिरी समाल निहाल ये दो वारी सलोक आउंदा फिर मेरी बेनती इत्थों तक कुछ बंदे कपड़े ला के प्रदावा करदे आ नगेज जी नूं कहिंदे आ पछम च कहिंदे कई फिर इन्ना कु कपड़े नाल ढक लैंदे आ साह भी निकलना बीबियां दा मुश्किल हो जांदा बाबा जी दे सामने दोनों बचन आए जदों क्या पाड़ पटोला धज करी कंबलड़ी पहरेऊं जिन्नी वेसी सौ मिले सोई वेस करेऊं मैं रेशमी कपड़े पाड़ दियां तन ते कंबली पा लवां जे इस लिबास नाल प्यारा मिलदा मैनूं इह भी स्वीकार अगे गुरु जी ने कहा ना काहे पटोला पाड़ती कंबलड़ी पहरे नानक घर ही बैठिया सौ मिले जे नीयत रास करे मेरी सिर्फ एक बेनती है गुरबाणी जो आप पढ़ने हैं देखो मैं अर्ज की अकाल पुरख की सिफत समर्थ गुरु की सिफत तो याद रखियो पूर्ण गुरसिख की सिफत गुरु ग्रंथ साहब की बाणी च की गई इन इग्नोर ना करिए कोई शब्द ने मेरे गुरु ग्रंथ साहब विचों ने भगत ते भगवंत आपस विच परम अवस्था विच भगत भगवंत विच अभेद हो जाता है संत अनंत विच अभेद हो जाता है सोदे ने दास स्वामी विच अभेद हो जाता है हर जन खरी विच अभेद हो जाता है सिख गुरु विच अभेद हो जाता है ते खालसा जी जिस उत्ते गुरु गोबिंद सिंह दी पूर्ण कृपा आवे ओ खालसा जिउंदे जी गुरु गोबिंद सिंह विच अभेद हो जाता मैं तार्ज की मरण तो बाद बाणी की गल नहीं की इतना तो ज्यौदे जी है इस करके गुरु ग्रंथ साहब भगत विच ते भगवंत कोई फर्क नहीं गुरु साहब की बाणी दो मैं अज थोड़ा जहा ता शब्द ले लिया क्योंकि बाणी नाल व्याख्या बड़ी सरल हो जानी भगत नामदेव जी ने एक सवाल किया बदो की ना होड़ माधो मोस्यो ठाकुर ते जन जन ते ठाकुर खेल परयो है तोसो मेरे नाल शरत ला परमात्मा सेवक तो स्वामी का पता लगता है स्वामी तो सेवक का पता लगता है अगले शब्द विच वाहगुरु जी ने बोल के कहा हाँ नामदेव दास अनन मेरो निज रूप अरे ध्यान नाल सुनियो बाणी है कहिंदे तुसी पुछिया भी सेवक तो स्वामी स्वामी तो सेवक कहन लगे सच एवे नामदेव जिन्नू मेरे ते भरोसा है वह मेरा अपना रूप है इहो जिहा गुरमुख दे एक वारी कोई निमुख मात्र दर्शन कर दे उहदे तिन्ने ताप कटे जांदे देखो ये बाणी है ना दास अनन मेरो निज रूप दर्शन निमुख ताप त्री मोचन परसत मुक्त करत ग्रह कूप मेरी बांधी भगत छिड़ावै बांधै भगत ना छूटै मोहे एक समय मोको गह बांगदै तौफुन मोपै जवाब न होवै मैं इस तों अगली बेनती करन लगा एक एक प्रमाण आपां लैणा जी बाणी विच्चों महाराज दा एक बचन है संत तुझी तन संगत प्राण पहला भगत ते भगवंत ये राग आसा च भगत रविदास साहब का शब्द है
संत तुझी तन। परमात्मा तेरा कोई रूप नहीं, कोई रेख नहीं, सच एवे बंदगी करने वाले संत जन तेरा तन ने। संत तुझी तन, संगत प्राण जिथे उन्हां दा निवास है तेरी बंदगी करने वाले संतां दा, सच एवे कि तेरे प्राण उथे चलदे पए। संत तुझी तन संगत प्राण, सतगुर ज्ञान जानै संत देवा देव। महाराज ने अखीर तक बचन कह, रविदास भाणै जो जानै सो जान, जिहड़ा इस गल नूं समझ गया संत अनंत है अंतर नाही, संत विच ते अनंत विच अंतर नाही। गुरमुखो आप पाठ कर दिओ, जिहड़े भगत कबीर साहब ने किन्नियां उदाहरणां दित्तियां, रोड़ा खोई रो बाटका, अखीर तो ना क्या कबीर, पानी हुआ तो क्या भया, सीरा ताता होए, हर जन ऐसा चाहिए जैसा हर ही होए। गुरु गोबिंद सिंह जी ने फरमाया, हर हर जन दुई एक है, बब बिब विचार किछ नाए, जल ते उपज तरंग ज्यों जल ही बिखे समय। फिर मेरी बेनती, संत और भगवंत विच, संत विच ते अनंत विच, भगत विच ते भगवंत विच, खरी जन ते खरी विच। चौथी मैं बेनती करां, गुरमुखो स्वामी ते सेवक विच, हर का सेवक सो हर जेया, भेद ना जाणो मानस देखा, ज्यों जल तरंग उठै बहु भांति फिर सलै सल समाएंदा। एक होर बेनती देईए ना जी, गुरु तेग बहादुर साहब दे शलोक पढ़ने आपां। मैं वैसे कहना हुंना कि जिसने दो बाणियां ध्यान नाल पढ़ लिया ना, जपजी साहब का पाठ ध्यान नाल कीता, इहदी व्याख्या पूरा गुरु ग्रंथ साहब है, ते जिन्ने नौवें पातशाह दे शलोकां दा ध्यान नाल पाठ कर लिया, इन्हां विच सारे गुरु ग्रंथ साहब दा निचोड़ है। शलोकां विच उहदे विच देह दे संबंध विच दो शलोक ने, एक शलोक है एक भगत भगवान जे प्राणी कै नाहे मन। जिस बंदे विच एक वाहगुरु जी दी, इत्थे भगत दे तत्ते नूं सिहारी भगती नहीं, एक भगत भगवान जे प्राणी कै नाहे मन, वह बंदा है जी, कहन लगे नहीं शरीर बंदे दा है पर खसलतों दी करतूतों दी की है। कहन लगे जैसे सूकर स्वान नानक मानो ताहे तन, उत्थे तन वरते जी ताहे तन, उस देह नूं सूकर ते कूकर नाल तुलना दित्ती। पर उसी गुरु तेग बहादुर साहब दा एक शलोक है, जो प्राणी निस दिन भजै रूप राम ते जान, हर जन हर अंतर नहीं नानक साची मान। जे कट सिमरन राम को सो नर मुक्ता जान, ते नर हर अंतर नहीं नानक साची मान। मैं आप नूं तां बेनती कीती है गुरमुखो, यही गल गुरु नानक साहब ने मजनू दे टिले दिल्ली कही सी। कई बार आपां कहिंदे आ सिख दे बोल जी, असी मजाक च लै जांदे आ, मजनू दा टिला लाहौर, बुद्धू शाह दा आवा, भाई बुद्धू दा आवा, भाई बुद्धू दा आवा, अज तक वो मौजूद है। याद रखियो जो उन्हें क्या सी, कच्चा रह ते कच्चा ही रहा। उस वक्त क्या सी भाई लखू ने, महाराज मेरे मुख तो निकल गया भी तेरिया कच्चे रहने ने आवे, बख्श दियो। हजूर ने कहा भाई बुद्धू, उन्हूं संबोधन करके, भाई लखू कह रहे ने माफ कर दियो, पर सच एवे पानी तो बिना फसल मर जाए, उन्हूं पानी हरिया कर देंदा, जिन्हों पानी मार जाए, पानी जड़ी सुक जाए उन्हूं कोई हरिया नहीं करता। गुरु मारे नूं सिख रख सकता है, जो सिख बोल कह देगा ना, चेते रखियो गुरु कदी झूठिया नहीं होन देता। मेरी फिर बजनू टिले की मैं क्यों गल की, उत्थे हाथी का जिक्र आता जी, तकरीबन सारे मानते हैं हाथी मरद जींदा हुंदा है, पर उत्थे गुरु नानक साहब नूं बादशाह कहिंदा है कि की परमात्मा दी कीती रब दा संत मोड़ देंदा। हुक्म रजाई चलण वाले गुरु ने कहा हाँ, जे बंदगी करन वाला कह दे परमात्मा मन लैंदा है, सच एवे रब दे प्यारे दी मोड़दा। उन्हें कहा जी किवें, उत्थे इक उदाहरण दित्ती। महाराज कहिंदे ने बादशाह भख दे कोई कोले नूं खत ते कोई समा रख्या जा सकदा। मान लो एक कोला भख रहा है, उन्हूं खब्बे तो सज्जे, सज्जे तो खब्बे आप रख सकते हैं ना जी, कोला थोड़ा समा रख लांगे, पर जे उन्हां अग दे कोलियां विच लोहा रख दिओ, लोहे नूं चंगी तरह लाल कर दिओ, गुरमुखो भख दे कोई अग यारां विच लोहा लाल हो जाए, उन्हूं एक खिन चमड़ी ना लाओ ते ना चमड़ी पट के लै जांदा है,
महाराज कहते जेडे बंदगी करन वाली रूहां ने ना वो रब दे विच इन्ने कु लाल हो जाते हैं सच एवे उन्हां च इन्नी समर्था आ जाती है जिवें लाल कोलियां विच लोहा लाल हो जाता है। मैं इस करके उदाहरण दिती सन्मान योग बाबा बुढ़ा साहब जी ने कल शब्द कहे कि आप जी दे ग्रह विच योधा प्रगट होवेगा। माता गंगा जी आउंदे ने, मैं इतिहास अगे शुरू कर लगा नाल बाणी दे, ये मेरे मैं इस करके जोर इन्ना लाया है, मैं ये नहीं दसन लई मैं बहुत कुछ जानना। सच एवे गुरमुखो किसे बंदे नू कुराए पा देना दलीलां दे दे के एदू वड्डा पाप कोई नहीं हुंदा, भी ये नहीं हो सकता नहीं हो सकता। मैं आप नू एक बार बेनती की सी कि गुरु ग्रंथ साहब की बाणी की शुरुआत ब्लाइंड फेथ तो हुंदी है, मूल मंत्र असी करने हुण जुत्ती मैं कहां जी तुसी मैनू सिद्ध करके दसो परमात्मा समय तो पहला सच सी, टाइम तो पहला सच सी, स्टाविक हीकिंग जिहड़ा रिहा है चेयर दे उत्ते अंग्रेज स्टाविन हीकिंग हक, हाँ उन्हें बंदे ने ब्लैक होल ते समय ते किन्ना काम किया, पर गुरु जी ने क्या नहीं भी मैं सिद्ध करके दसा लगा समय तो पहला सच। गुरु ने कहा जे रब की गल सुननी आ ते आ चार गल्लां ज़ेहन च रख के चुल्ली आदि सच, चार गल्लां वो धरती दे मुढ़ तो सच है। हुण जे मैं कहां जी तुसी मैनूं सिद्ध करके दसो कंप्यूटर राही साइंस राही सिद्ध करके दसो धरती तो पहला किवें सच है, इत्थे याद रखो सिर्फ मुरशद दे बचन ते भरोसा ही किया जा सकता है। मेरी बुद्धि कोल इन्नी ताकत नहीं मैं आदि सच की व्याख्या कर सकता, फिर ध्यान नाल सुनो आदि सच समय तो पहला भी, एक तो सृष्टि के मुढ़ तो पहला सच, जुगाद सच समय तो पहला सच, तो महाराज कहते आदि सच जुगाद सच वर्तमान विच है भी सच नानक होसी भी सच। चार गल्लां कीआं, तीन कालां का जिक्र नहीं किया इत्थे, चार दे मुढ़ विच भी सच, सृष्टि के मुढ़ सच, समय तो पहला सच, अज भी सच, ते जदों सब कुछ समेटिया जाएगा वाहगुरु जी तुसी तां भी सच रहना। गुरमुखे ब्लाइंड फेथ नहीं ते होर की भरोसा ही है ना अपने गुरु ते। मेरी फिर अर्ज है बाबा बुढ़ा साहब जी ने अरदास की, सन्मान योग माता गंगा जी घर जाते हैं, धन गुरु अर्जुन साहब जी नू दस्सदे ने कि बाबा जी अज बहुत प्रसन्न सन बहुत खुश सन, उन्हें असीस दिती। इत्थे एक होर वरतारा वरत जांदा इन्हां दिनां च, मैं क्योंकि थोड़ी जा इतिहास गुरु अर्जुन देव दा नाल सुनाना पैना है जी, वह वरतारा की वरतदा है। तुसीं ये कहोगे भी परसों दे भाई साहिब पृथ्वी चंद दे मगर पया, मैं मगर नहीं पया, उहदियां हरकतां ही इहो जिहियां क्योंकि उहनूं बाणी विच उहने करतूतां ही इहो जिहियां कीतियां, पर मैं फिर भी अदब बाबा पृथ्वी चंद ही कहिंदा। सच्ची कहि गुरु का पुत्तर सी, उहनूं शब्द इक दित्ता है भाई गुरदास साहिब ने मीणा, छत्तवीं वार उहदियां पहलियां पौड़ियां जिहड़ियां सारियां पृथ्वी चंद नाल तकरीबन संबंधित ने मीणा। इधर महाराज परिवार खुश है, दूजे पासे बिरथी चंद कुचाला चलता पे। मैं एक बेनती करा रब मेहर करे कदी किसे बंदे दे विच दो तरह की बिरती ना पैदा हो जाए। ये मस्कीन साहब बस अक्सर कहिंदे हुंदे सन वो दो तरह की बिरती की, एक बंदा पराई आस ते ना जीए ते दूजा रब मेहर करे बंदे अंदर पराई तात ना पैदा हो जाए। इस लफ्ज़ नूं फिर सुनियो, पराई आस ते पराई तात ये दोनों अंदर नू रोल के रख दिंदियां ने। पराई आस किवें, जेड़ा बंदा दूजे दे खत वल वेखन लग पवे जिन्ना मर्जी उहदे घर विच आ जाओ फिर भी बगाने दी आस ते जींदा है। इसे करके गुरु जी ने बाणी च कहा आसा करिया राम की अवरै आस निराश, आस सिर परमात्मा दी, हाँ तुमरी करो नित आस प्रभ मुझे कब गल आवेंगे। महाराज ने बाणी च कहा, कबीर साहब उन्होंने कहा आस राम दी, बाबा फरीद साहब कहिंदे ने दूजे दे बूहे ते बहन तो पहला मेरे शरीर विचों जिंद कढ ली, मैं दूजे दी आस ते नहीं जीना चाहता। बार पराए बैसना ये पराई आस है जी, बार पराए बैसना साईं मुझे न दे जे तू एवें रखसी जियो शरीरो ले। मैं फिर बेनती करा पराई आस कदी, इथों तक मैं कहना वाहगुरु इन्नी समर्था दई कि सिख नूं मरदे दम तक अपने बच्चों की आस भी ना रखनी पवे।
तू इना भरोसा दे दी मानु की टेक बिरथी सब जान देवन को एक है भगवान। पराई आस अंदर नू गुरमुखो खंडा देंदी। दूजी मैं बेनती करांगा पराई तात, यह तो तबाही इन्नी कर दी रह रब दा ना। तात दा अर्थ ईरखा आपां करने आ किसे दूजे नू वेख के सड़ी जाना। इथों तक गुरु साहिब बचन करदे आ इतिहास विच कहिंदे जदों कोई किसे नू मिली कोई दात लै के ईरखा करदा है ना वो खिमा करियो भावें सारी जिंदगी मत्थे गुरु ग्रंथ साहिब अगे रड़की जाए मैं दावा नहीं करता उहदा भला कदी नहीं हो सकता। क्यों जी? गुरु साहिब कहिंदे जिस बंदे नू दात दित्ती परमात्मा ने उहनू वेख के तू ईरखा करना परमात्मा खुश नहीं होना। परमात्मा जी कहिंदे आ देण वाला मैं कहा मेरी दित्ती दात नू लै के तेनू साड़ा क्यों हुंदा पिया। जिस तू देह तिसै क्या चारा। जिस बंदे अंदर पराई आस ते पराई तात मैं तां शब्द कह जिस दे अंदर तात पराई होवे तिस दा कदे ना होवी भला। जिस बंदे अंदर पराई तात ईरखा नाल भरिया पिया उस बंदे दा कदी भला नहीं हो सकदा। इसे करके गुरु साहिब ने बाणी च कहा कि पराई तात करके एक्शन लेना कर्मा करके किसी का माड़ा करना दूर की गल, पराई तात करके चित विच फुरना नहीं बनाना चाहिए बुरे का। पर का बुरा ना राखो चीत तुमको दुख नहीं भाई मीत। मैं सच्ची तो दसा कदी मैं खिमा करो यह नहीं कि मैं ब्रह्म ज्ञानी हाँ कोई इसी तो गुरु के शब्द मैं तुम्हें सुनाई जा रहा मैं कभी अपना तजर्बा साझा नहीं किया। पर एक गल पक्की जे बुरा करन वाले दा उल्टा बुरा कर दिया कदी भला नहीं हुंदा। जिन्ना कोई बुरा करे उन्ना गुरु की बाणी नाल जुड़ जाओ उहदा जवाब फिर गुरु देंदा बंदा नहीं देंदा हुंदा। मैं अज थोड़ियां जी बेनतियां करनियां ने अज देखो इधर सतगुरु जी दे घर च खुशी दा मौका आ गया दूजे पासे पराई आस ते पराई तात ते जीण वाला पिरथी चंद बाबा उहने सब तो पहला सोचिया अजे उन्हूं पता नहीं घर संतान आने वाली उन्हें पराई आस रखी हकूमत दी। इस समय के दरम्यान वह सुली खां नूं चाड़ के लिया। मैं इकली साखी नहीं क्योंकि गुरु ग्रंथ साहिब च शब्द है। मैं कहना सतगुरु तेरे तो कुर्बान जावां तुसीं अपने पुत्र दे उस वक्त दे खमलियां दे शब्द गुरु ग्रंथ साहिब दर्ज कर दिते। शायद तारकिक बिरती इस साखी नूं बहुत देर दी खंडन कर दिंदी कि हो ही नहीं सकता। सुली पिरथी आस रखदा बाबा पिरथी चंद सुली नाल उहदा संबंध है। वह सरकारी दरबारे कहिंदा हकदार मैं खां पर जदों सुली खान दे कोल जांदा उहनूं चाड़ के लिआउंदा गुरु ग्रंथ साहिब विच बचन है कि गुरु अर्जुन देव जी दे प्रति वह रज के जहर उगलदा है जो कुछ बोल सकदा ते हकूमत अज दी नहीं। याद रखियो गुरु नानक साहब तो लैके अज तक सदियां हो चुकियां ने हकूमत कदी नहीं चाहेगी सिखी की प्रफुल्लता होवे वह किसे ना किसे तरीके नाल सिखां दे विच आपसी शंके पैदा कर करके घरेलू जंग ते घरेलू मंदी वार्तालाप हमेशा ही करांदी रहिंदी। इच कोई शक नहीं मैं किसे दे तर करके नहीं कह रहा सदियां लंघ चुकियां। बाबा पिरथी चंद सुली नूं चाड़ के लाया गुरु अर्जुन देव बिल्कुल निश्चिंत ने क्योंकि अगलियां सारियां जिहड़ियां घटनावां ते बाणी है वह इसे गल ते आउणी मैनूं रब ते भरोसा है। तुहानूं सब नूं पता है सुली खां चढ़ के आ गया ते याद रखियो अंदर दी अडोलता भी रब मेर करे ते मिलदी है हर बंदा नहीं सह सकदा। मैं दो उदाहरणां तुहानूं इतिहास चों देना जिहड़े इतिहास मानदे आ। बाबा बुढ़ा साहिब दी अंश बंश विच्चों भाई गुरदित्ता जी दाल दिल्ली गए आ गुरु तेग बहादुर साहिब दे इतिहास इस गल का गवाह है। उन्हें कहा महाराज आज जो कुछ वापरना है ये मैं सह नहीं सकना। याद रखियो उस तो पहला बाबा गुरदित्ता जी भाई गुरदित्ता मैं शब्द वरता बाबा बुढ़ा साहिब जी की संतान विचों अकाल चलाना कर गए सन माता जीतो जी इन्हों तर्क च ना जायो उन्हें सब कुछ उन्होंने पता सी पर सच एवे वो अकाल चलाना पहला कर गए से। इधर जे बाणी कह रही है इहदा मतलब सलाह संगत विचों दित्ती जा रही है ये नहीं कि सुली दा पिरथीए दे बंदे आके सलाह दे रहे गुरु अर्जुन दे बैठे आ देखो संगत विचों आवाज आउंदी है सिख विचों सलाह दिंदे आ असी सारे पढ़ने महाराज सुली खां चढ़ के आ रहा है
एक कृपा करो, आपस सलाह कर लीए। जे उन्हूं पत्रका लिख के भेज दिओ, पृथ्वी चंद ने अपने बारे बहुत कुछ माड़ा किया, बहुत उहदे कन्न भरे चुगलियां करके, जे तुसीं कृपा करो तो एक चिट्ठी लिख दिओ खां। महाराज कहिंदे नहीं, बादशाह दे करिंदे नूं खुश कर ली चिट्ठी नहीं लिखी जाएगी। वह कहिंदे फिर चिट्ठी नहीं लिखनी, हाँ लिखत नहीं देनी, दो चार आदमी भेज दिओ। गुरु अर्जुन देव कहिंदे ना, किसी आदमी नूं नहीं भेजना। फिर तीसरा कहिंदे ने महाराज उपां की कीता, ते धन गुरु अर्जुन देव देखो वह पराई आस्ते जींदा है, ते गुरु गोबिंद गुरु अर्जुन देव वह इको गल परमात्मा की आस्था। उन्होंने सब नूं शब्द चेते जिहड़ा मैं पढ़िया, प्रथम है मता जे पत्री चलावूं। पहला मता आया, पहली सलाह आई भी पत्री चिट्ठी लिखो। द्वितीय मता दो मानक पहुंचावूं, दो बंदे भेज दिओ गलबात कर ली। तृतीय मता किच करूं उपाया, कोई ना कोई उपाय करो। महाराज कहिंदे मैं सब की छोड़ प्रभ तू ही त्याया, मैं सब कुछ छड़ दिता है, ना पत्रका लिखनी है, ना आदमी भेजने ने, ना मैं उन्हां दे अगलवाड़ी जाके कोई तरले मारने ने। कहिंदे सिखो मैं सिर्फ करते पुरख वाहगुरु तो बिना किसी की कान मानदा ही नहीं। सुली चढ़ के आया, अजे घर पुत्र नहीं हुआ। याद है पहला की घटना, उस तो घर खुशी है, पर पृथ्वी चंद सुली नूं चाढ़ के लाया। साडा इतिहास कहिंदा है, पर गुरबाणी ने दो शब्द कहे ने। गुरबाणी कहिंदी है एक तां उह नपाक हो के मरिया, दूजा कहिंदे ने उहदा गला कट्टिया गया। वैसे सुलभी दो आए सन, एक सुलभी आया सी, एक सुली आया सी। सुलभी का गला कट्टिया जांदा, सुली खां चढ़ के आउंदा। पृथ्वी चंद बड़ा खुश है कि यह मेरे नाल तुरेगा, हमला करांगे, असी गुरु अर्जुन देव नूं खत्म कर देना। वह रात नूं शौक नाल संध्या नूं अपने इट्टां दे आवे दिखाण चला गया, ये दसण लई भी मैं इन्नी उसारी कर रहा, मेरे कोल इन्ना कुछ है। जदों इट्टां दे आवे दिखा रहा सी, परमात्मा की खेड ऐसी वापरी कि सुली खां दा घोड़ा त्रब के डर के इट्टां दे उस आवे दे विच घोड़े ने छाल मार दित्ती। जदों उन्हें छाल मारी, आवा आपां समझने ना जी, ਭੱਠਾ ਹੋਰ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਆਵਾ ਹੋਰ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਸ਼ਾਇਦ ਆਪਾਂ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਦੇਖਿਆ ਹੋਣਾ। ਉਸ ਆਵੇ ਵਿੱਚ ਘੋੜੇ ਸਮੇਤ ਸੁਲੀ ਖਾਂ ਡਿੱਗਾ, ਅੱਗ ਦੇ ਭਾਂਬੜ ਵਿੱਚ ਜਿਉਂਦੇ ਜੀ ਸੜ ਗਿਆ। ਇਸਲਾਮ ਵਿੱਚ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਮੁਰਦੇ ਨੂੰ ਸਾੜਨਾ ਅਪਵਿੱਤਰਤਾ ਹੈ, ਨਾਪਾਕ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਜਿਹੜਾ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਸਵੇਰੇ ਮੈਂ ਗੁਰੂ ਅਰਜੁਨ ਦੇਵ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰ ਦੇਣਾ, ਸੂਰਜ ਛਪਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸੁਲੀ ਖਾਂ ਦਾ ਸਰੀਰ ਸੜ ਕੇ ਕੋਲੇ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਸੀ। उस वक्त महाराज जी ने शुकराने भी शब्द उच्चारण किया, वो शब्द असी सारे पढ़ने। वो शब्द है सुलही ते नारायण राख। वाहगुरु फिर सुनियो मैं सब की छोड़ प्रभ तू ही त्याया। अगे इस घटना संबंधित गुरु हरगोबिंद साहब का जीवन आना। महाराज ने कहा देखो सक्का भरा है, मैं उस दिन परसों एक गल कही सी, जदों शरीक विगड़ जाए ना, खून का रिश्ता भी हो वो छड़ो प्यारे हो, भरावां दी गल तां दूर, जदों पुत्तर कपुत्तर हो जाए वह सके प्यो का लिहाज भी नहीं करता हुंदा। औरंगजेब ने लिहाज किया, उन्हें शाहजहां नूं जदों असी आगरे जाने एक लाल किला आगरे वे, उन्हें आगरे के लाल किले च बंद कर दिता सी। ते शाहजहां ने फारसी च उहदी लिखत है, उन्हें कहा सी पुत्तर तेरे नालों हिंदू चंगे, जेड़े मर चुके पूर्वजां नूं पितरां नूं पाणी देंदे ने, तू किहो जिहा मेरा पुत्तर है, तू जिउंदे नूं पाणी नहीं दित्ता। उह शैतान ने अगों कहा सी पाणी दी तैनूं अब्बा की लोड़ है, जिस शाही नाल तू मैनू चिट्ठी लिखी है तू ये शाही प्या पी के अपनी प्यास क्यों नहीं बुझा लेंदा। रिश्ता तो प्यो पुत्तर दा है ना। हुण सुली चढ़ के आया, सड़ गया। महाराज जी ने कहा सुली ते नारायण राख, सुली का हाथ कहीं ना पहुंचा, सुली होए मुआ नापाक, अपवित्र होके मरिया, सड़ गया, कब्र च नहीं गया। सुली होए मुआ नापाक, काट कुठार खसम सिर काटिया। हुण आ जिहड़े अर्थ ने गुरमुखो, इहदा मतलब उहदा सिर कटिया गया, जिहदे शस्त्र नाल कुछ होया होवेगा। काट कुठार खसम सिर काटिया, खिनमय होए गया है खाक, मंदा चितवत चितवत पचिया, जिन रचिया तिन दीना ताक, पुत्र मीत तन किचू न रहोस, छोड़ गया सब भाई साक,
कहो नानक तिस प्रभ बलिहारी जिन जन का कीनो पूर्ण वाक। मेरी बेनती मैं अर्थ ज्यादा नहीं किते, इथे अर्थ की होया, कहो नानक तिस प्रभ बलिहारी जिन जन का कीनो पूर्ण वाक। मैं अपने उस प्रभु तो कुर्बान जिन्हें सेवक दा वाक पूरा कर दिता। केड़ा वाक? मैं सब की छोड़ प्रभ तू ही त्याया। मैं बेनती करा, इथों फिर गुरुदेव नूं पता सी कि पृथ्वी चंद वह खैर नहीं गुजार रहा। सतगुरु अमृतसर की धरती तो वडाली चले गए, जिन्हों आप जी अज गुरु की वडाली कहिंदे हो, जिसनों आप जी अज शहरटा साहब कहिंदे हो। इधर माता गंगा जी उन्हां उत्ते उस अकाल पुरख की बख्शीश हो गई। मैं अर्ज करा, माता गंगा जी गुरु अर्जुन देव अमृतसर छड़ के पृथ्वी चंद चले गए। एक गल होर जे इनू थोड़ा ध्यान ना सुनियो, अक्सर बंदगी करन वाला बंदा मनमुख तो अपना पासा वट जांदा है। आपा समझ डर गया, ना ना डरदा नहीं। कबीर साहब किसे तो नहीं डरे जी, हाँ एक थां भी डर गए। ब्राह्मण तो नहीं डरे, उन्हें कहा जो तो ब्राह्मण ब्राह्मणी जाया तो आन बाट काहे नहीं आया। सची हो राजा तो नहीं डरे, को हर समान नहीं राजा ए भूव सब दिवस चार के झूठे करत दिवाजा, नहीं डरे। परिवार की प्रॉब्लम ही उन्हें दस दी। सची ए वे चलाक बंदे हर गल नूं पढ़दे जींदे ने। बंदगी करन वाला ते घर की गल भी कहिंदा, अज मेरी माई रो के कहिंदी सी कबीर मर क्यों नहीं गया। मुसमुस रोवै कबीर की माई, ए बार कैसे जीवै रघराई। तन्ना बुन्ना सब तजुआ कबीर, हर का नाम लिखियो लियो शरीर। सच ए गंगा दी लहर तो डरे, हाथी तो डरे। एक थां ते आ के ने जेड़ा रब तो टुटा सांकत बंदा है उहदे तो दूर रहो, क्योंकि वह काल अखे उहदे कोल बैठे भी अंदर दागी हो जाता है। हर जा सुनै ना हर गुण गावै, मैं क्या भी उत्थे उन्हां कहे इन्हां तो बचो। हर जन सुने ना हर गुण गावै, बातन ही असमान गिरावै ऐसे लोगन स्यों। कहिंदे की कह लांगे, एडा वड्डा महापुरख हो जिहड़ा बादशाह नाल टक्कर लै रहा है, ब्राह्मण नाल टक्कर लै रहा है, जात दे विरुद्ध बोल रहा है। जिथे रब तो टुटा आ जाए, याद रखियो उत्थे हार मनण च पैदा, मैनू बख्श दिया जे, इहनू हंकार च नहीं जाना। हर जन सुने ना हर गुण गावै, बातन ही असमान गिरावै ऐसे लोगन स्यों। क्या कहिए, जो प्रभ किए भगत ते बाज तिन ते सदा डराने रही हो, ते शब्द वरते हैं। मैं आप नू बेनती करांगा, गुरु घर च कदी बखेड़ा। एक वारी मैं क्या, गुरु गोबिंद सिंह अमृतसर नहीं गए? ठीक है, कई विद्वान कहिंदे आ गुरु का लाहौर आनंदपुर साहब दे नेड़े बनाया, करतारपुर गुरियाई मिली, पर भाई साहब कहिंदे दित्ता छोड़ करतारपुर विच खडूरे जोत जगाई। क्यों? क्योंकि करतारपुर सिखी प्रफुल्लत जिते हो रही है, घरेलू ईरखा नाल नुकसान होवेगा। गुरु अंगद साहब उस ईरखा तो बचन दे लई खडूर साहब आ गए, गुरियाई खडूर साहब मिली, पर फिर वसाया गोइंदवाल, गोइंदवाल साहब आ गए, गोइंदवाल साहब गुरियाई मिली, दिता गुरु रामदास नूं, क्या गुरु के चक चले जाओ। गुरु हरगोबिंद साहब अमृतसर छड़ के कीरतपुर गए, क्योंकि उस वक्त पिरथिए दी औलाद भी धीरमल वर्गे भी खड़े हो चुके सन। याद रखियो, उच्ची मंजिल चंगियां मंजिलां सरन करन वास्ते जिहड़े लोक साडी अद बदकिस्मती है, असी अपनी घरेलू लड़ाई च खिंड चुके हाँ, ते सानू सच्ची मुची लोकां खंडाया, लिटरेचर दे नां ते खंडाया, मर्यादा दे नां ते खंडाया, सिख शख्सियतां नू दागी करन दे नां ते खंडाया। गुरु ने कहा जे वड्डियां मंजिलां सर करनियां होण ते घर दी लड़ाई तो संकोच करीदा हुंदा है। जिस बिजनेसमैन दे घर च लड़ाई हो जाए उहदा बिजनेस गया। सच्ची जे जिस जमींदार दी किसान दे घर लड़ाई हो जाए जमीन विकी। ये सतगुरां ने यह नहीं अमृतसर छड़ दिता, नहीं प्यारियो, उन्हें पता है इत्थे कलेश पैना है। धन गुरु अर्जुन देव जी वडाली चले गए, उत्थे सतगुरां की बख्शिश हुई। धन गुरु हरगोबिंद साहब महाराज, उन्हों का आगमन गुरु की वडाली होया है। जिहड़ा विद्वाना ने मिले जून का महीना 1595, क्योंकि किसी ने 90 मनिया, किसी 94 मनिया, जिहड़ा प्रचलित है उत्थे आगमन होया है। धन गुरु अर्जुन देव जी नूं सुनिया मिलता है कि आप जी दे घर साहबजादा का आगमन होया। सतगुरां ने
उत्थे अकाल पुरख दे शुकराने विच एक शब्द उचारण किया। उस शब्द दे अर्थ सवाए प्रोफेसर साहिब सिंह जी तो मैं उन्हां दी विद्वता नूं चैलेंज नहीं कर रहा। उन्हां दी बड़ी मेहनत है, वह बहुत मेहनत है। सिर्फ प्रोफेसर साहिब सिंह उन्हां ने इस साखी दे अर्थ नहीं किते, बाकी जिन्ने टीके तुसीं पढ़ोगे हर टीके ने इहदी उत्थान का इहदी भूमिका यह दित्ती है कि जदों गुरु हरगोबिंद साहिब का आगमन होया तो धन गुरु अर्जुन देव ने शुकराने का शब्द उच्चारण किया। मैं प्रोफेसर साहब का नाम नहीं सी लेना, मैं इस करके लिया, हो सकता कई सज्जना ने टीके च अर्थ पढ़े होण तो सवाल कर सकते भी भाई जी ये तो अर्थ है नहीं, उत्थे उन्होंने अर्थ मैं इधर नहीं पैना, सतगुर सच है दिया भेज। असल च गुरु अर्जुन देव ने शुकराने का उच्चारण किया। मैं उस दिन भी बेनती की सी, आप गृहस्थी हाँ, सानू पुत्र दी धी दी पैसे दी दौलत दी इज्जत दी हर चीज़ की लोड़ है। सी दुख विच भी किसी नू दुख सुनाना है, असी सुख विच भी किसी को जाना है। तो मेरे गुरु रामदास कहिंदे ने तू दोनों गल्लां अपने गुरु को आ के दसी, मैं तान दीवान तू है मेरे स्वामी, मैं तुद आ गए अरदास, मैं होर थाउ नाहीं, जिस पै करूँ बिनंती मेरा दुख सुख तुझ ही पास। मैं दुख सुख तुहानू दसना है। इधर अकाल पुरख ने कृपा की, गुरु हरगोबिंद साहब का आगमन होया, धन गुरु अर्जुन देव जी ने उत्थे जिहड़ा शब्द उच्चारण किया सतगुर सच है दिया भेज वाहगुरु, उस सच्चे सतगुरु ने अकाल पुरख ने मेरे पुत्र नू भेजिया है। मैं तो अर्थ यही करांगा जो साडे चलते ने जी, जो प्रचलित ने, सतगुर सच है दिया भेज, चिर जीवन चिरंजीवी पुत्र मेरा आया, लम्मा समा रहन वाला। लम्मा समा दा अर्थ कल्ले उम्र नाल नहीं लेना, याद रखियो दुनिया विच लम्मे समय दी जीन दी व्याख्या सिर्फ ए शरीर नू दित्ती जांदी है, गुरु घर दे अंदर अध्यात्मकता है। सतगुर सच है दिया भेज, चिर जीवन उपजिया संजोग। अगली बेनती, उधरै माहे आए किया निवास, कला जन्म का जिक्र नहीं किया, मैं इत्थे एक दो बेनती करनी, मजाक च ना लैके जायो। कई बार जो अर्थ कर रहे हैं ना जी, असी इस गल नूं मैं नहीं कर सकिया, औलाद नहीं कर सकी, पर जिहड़ी सच्चाई है, उधरै माहे आए किया निवास, माता कह मन बहुत बिगास। सतगुरु सच्चे ने भेज दिता। इहदे अर्थ अज भी मैं तुहानूं बेनती करा बहुत घट है। मैं ये अमेरिका भी कहा सी, क्योंकि तुसी खुश किस्मत हो, भाई साहब बैठे असी सारी धरती हंड चुके हैं तकरीबन। मैं तुहाडी बटरिंग कल भी कहनी सी, कर खुश किस्मत हो जिहड़े भावना सहित आउंदे हो, नहीं तो तकरीबन सिखां दे बहुत ज्यादा गुरद्वारे भी डेरे बन चुके आ, ते जां जिवें बिजनेस चलदे इस तरह बिजनेस चलदे पए। व्याह इन्ने पैसे गैस दे, इन्ने पैसे हाल दे, इन्ने पैसे लावां दे, सारे कहने ना। कदी किसे ने कहा जिदा विआह करन आए उहनूं आ चवरकी भी दिया जे, विआह बुक कराने वाल चुक के लै जो चवरकी दर चार वर्कियां दा, उहनूं दस्सिओ भी जिहड़ियां लावां होणियां ने इहदे अर्थ की ने। मैं नहीं कहिंदा भी नहीं, कई थावां हैं कि शुरू कर दिता, कई थावां ते सनोजे भी है, जिसका विआह होना उहनूं बुलाया जांदा पहलां, बच्ची बच्चे नूं जिहड़ियां लावां होणियां दा मतलब की है, इहदा अध्यात्मक संबंध की है। गुरमुखो पंज खंड ते चार लावां उह बख्शिश ने जिहड़ियां सिख नूं प्रवृत्ति मार्ग तो लै के सहज अवस्था तक लै जांदियां ने, जिहड़ियां धर्म खंड तो लै के सचखंड तक। हुण आ शब्द उधरै माहे आए किया निवास, मैं अक्सर उदाहरण देना, मेरे एक परम मित्र ने, जिक्र नहीं करना, दो बच्चे ने उहनां दे, उह कहिंदे भाई साहिब सच उन्हें दसिया, कहिंदे आ साडी बेटी असी जदों इहदा निवास सी मां दे उदर च, क्योंकि इस गल नूं स्टेज तो करन तो डरने आ, असी हर गल नूं अश्लीलता नाल जोड़ लैने, कहिंदे जिस दिन यह बेटी ये बच्चा मां दे उदर सी, असी गुरद्वारे नहीं सजांदे, असी बाणी नहीं सां पढ़दे, पार्टियां विच जाणा जां बाहर मुखी बिरती सी, खाण पीण दी बिरती, मतलब खाण पीन दा नशे नहीं, बाहर मुखी सन। कहिंदे जदों साडे घर ये बेटा होया उदों कथा करन मसकीन साहब भी जांदे सी, कट्ठी जांदे सी तकरीबन, होर भी कीर्तन वाले सिंघां जाणा, कहिंदे असी नेम बना लिया भी, तो एक दिन कहा भी जे मां दे उदर च बच्चा होवे
ਤੇ 9 ਮਹੀਨੇ ਪੂਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਤੇ ਦੋਵੇਂ ਜੀ ਜ਼ੋਰ ਲਾ ਦੇਣ ਸੱਚੇ ਵੇ ਉਧਰ ਵਿੱਚ ਮਿਲੀ ਕੋਈ ਫੁਰਨਿਆਂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਭਗਤ ਬਣਾ ਕੇ ਪੈਦਾ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਸੱਚੇ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਅਸੀਂ ਆਉਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਅਸੀਂ ਸਿਮਰਨ ਕਰਨਾ, ਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹਨੀ, ਸੇਵਾ ਕਰਨੀ। ਕਹਿੰਦਾ ਇਸ ਮੁੰਡੇ ਵਿੱਚ ਉਸ ਬੇਟੀ ਦੇ ਸੁਭਾਅ ਵਿੱਚ ਜ਼ਮੀਨ ਅਸਮਾਨ ਦਾ ਫਰਕ ਹੈ। ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਉਧਰ ਹੈ ਮੈਂ ਆਏ ਕੀ ਆ, ਨਿਵਾਸ ਦਾ ਅਰਥ ਕੀ, ਆ ਦੁਨਿਆਵੀ ਹੈ ਕਿ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਜੀ ਕੁੱਖ 'ਚ ਬੱਚਾ ਆ ਗਿਆ ਅਤੇ ਸ਼ਰਾਬ ਦੇ ਠੇਕੇ 'ਤੇ ਗਏ ਅਤੇ ਦਾਰੂ ਪੀ ਕੇ ਬੁਬਲੀਆਂ ਮਾਰ ਲਾ ਪਿਆ, ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਰਿਹਾ। ਉਸ ਵਕਤ ਵਿਗਾਸ ਦਾ ਅਰਥ ਹੈ ਆਤਮਕ ਖੇੜੇ ਦਾ ਸ਼ਿਖਰ। ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਸੁਣਿਆ, ਦੁੱਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ। ਮਾਤਾ ਗੰਗਾ ਜੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਉਹ ਵਿਗਾਸ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਜਿਹੜਾ ਰੂਹਾਨੀਅਤ ਦਾ ਸ਼ਿਖਰ ਹੈ। ਅੱਜ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜੇ ਦੱਸਦਾ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਵਾਰ ਇੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹਾ ਸੀ ਮਰਿਆਂ ਦੀ ਅਰਦਾਸ ਕਰਨ ਆ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅੰਤਮ ਅਰਦਾਸ ਉਹ ਜਿੱਦਣ ਜਨਮ ਲੈਂਦਾ, ਜਨਮ ਜਿੱਦਣ ਕੁੱਖ 'ਚ ਆਉਂਦਾ ਪਹਿਲੀ ਅਰਦਾਸ ਕਰ ਰਮਣ। ਇਹ ਬਹੁਤ ਸੰਕੋਚ ਹੈ ਇਹ 9 ਮਹੀਨੇ। ਇੱਥੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਸਮਾਂ 10 ਮਹੀਨੇ ਲਿਖਿਆ, 9 ਮਹੀਨੇ ਨਹੀਂ ਲਿਖਿਆ ਗਿਆ। ਆਪਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਵਿੱਚ ਤੁਕਾ ਲੈ ਰਿਹਾ ਜੀ। ਮੈਂ ਮੇਰੀ ਇੱਕ ਬੇਨਤੀ, ਮੰਨ ਲਓ ਬੱਚਾ ਮਾਂ ਦੇ ਉਧਰ 'ਚ ਹੈ, ਬਿਲਕੁਲ ਇਹ ਕਲਾਸ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੀ। ਭਾਰਤ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਸੂਰਤ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਇੱਕ ਅਕੈਡਮੀ ਸੀ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸਨ ਜਿਸ ਮਾਂ ਦੇ ਉਧਰ 'ਚ ਬੱਚਾ ਉਹ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਜਨਮ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਨੇਤਾ ਡਾਕਟਰ, ਮੇਰੀ ਬੇਨਤੀ, ਉਸ ਵਕਤ ਦੋ ਕੰਮ ਹੋ ਸਕਦੇ ਆ ਜੋ ਪਰਮਾਰਥ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਜੀਵ ਹੈ ਨਾ, ਸੈੱਲ ਕਹੋ ਜੀਵ ਕਹਿ ਲਓ, ਜਿਹਨੂੰ ਦੇਹ ਮਿਲਣ ਲੱਗੀ ਹੈ, ਉਹ ਬੜੀ ਰੱਬ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਵਾਲਾ ਹੈ। ਜਨਮ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿਰਪਾ ਵਾਲਾ ਤਾਂ ਹੈ, ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਸੈੱਲ ਮਰ ਚੁੱਕੇ ਆ। ਆਪ ਸਮਝ ਗਏ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਨਾ, ਮੈਂ ਗਿਣਤੀ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਿਹਾ, ਅਣਗਿਣਤ। ਉਹ ਖੁਸ਼ਕਿਸਮਤ ਹੈ ਜਿਹਨੇ ਕਰੋੜਾਂ ਨੂੰ ਪਿੱਛੇ ਛੱਡ ਦਿੱਤਾ, ਰੱਬ ਨੇ ਕਿਹਾ ਜਾ ਤੇਰੇ ਵਰਗੇ ਆਏ ਬੜੇ ਨੇ, ਤੂੰ ਭਾਗਾਂ ਵਾਲਾ, ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਸਮਾਂ ਦੇਣਾ। ਤਾਂ ਕਿਹਾ ਵਡਭਾਗੀ ਹੈ ਤੂੰ, ਦੇਹ ਤੋਂ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਵਡਭਾਗੀ, ਹਾਲੇ ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਬੰਦਗੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਦੁਲੱਭ ਦੇਹ ਪਾਈ ਵਡਭਾਗੀ। ਅਗਲਾ ਕਹੇਗਾ ਜੀ ਅਜੇ ਤਾਂ ਦੇਹ ਮਿਲੀ, ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਮਿਲੀ ਕਿਉਂਕਿ ਤੇਰੇ ਵਰਗੇ ਕਈ ਆਏ, ਤੈਨੂੰ ਰੱਬ ਨੇ ਮੌਕਾ ਦਿੱਤਾ। ਉਸ ਵਕਤ ਜਦੋਂ ਮਾਤਾ ਦੇ ਉਧਰ 'ਚ ਹੈ, ਹਰ ਮਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਅਸੀਂ ਡਾਕਟਰ ਕੋਲ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਸੁਣਨ ਵਾਸਤੇ, ਦੇਖਣ ਵਾਸਤੇ ਬੱਚੇ ਬਾਰੇ। ਉਸ ਵਕਤ ਦੋ ਕੰਮ ਹੋ ਸਕਦੇ ਆ, ਇੱਕ ਉਹ ਜੀਵ ਮਨਮੁਖ ਬਣਨਾ, ਸਾਕਤ ਬਣਨਾ, ਡਜ਼ਨ ਮੈਟਰ, ਪਰ ਜਨਮ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਗੁਰਬਾਣੀ ਕਹਿੰਦੀ ਉਹ ਬਚਦਾ ਹੀ ਤਾਂ ਜੇ ਰੱਬ ਦਾ ਚਿੰਤਨ ਹੈ। ਫਿਰ ਬੇਨਤੀ, ਉਹ ਤਾਂ ਹੀ ਬਚਦਾ ਨਾ। ਇਹ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਬਾਣੀ ਨੂੰ ਤਰਕ ਕਰ ਸਕਦੇ ਸੀ, ਪਹਿਲਾ ਪਹਿਰਾ ਰਹਿਣ ਕਹਿ ਵਣ ਜਾ ਰਿਹਾ ਮਿੱਤਰਾ, ਹੁਕਮ ਭਇਆ ਗਰਭਾਸ। ਉੱਥੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਸਿੱਖ, ਹਰ ਬੰਦਾ ਹਿੰਦੂ ਮੁਸਲਮਾਨ, ਕੋਈ ਰੱਬ ਦੀ ਰਚਨਾ ਦੋ ਥੋੜ੍ਹੀਆਂ, ਆਪਾਂ ਹੀ ਖੜੀ ਝੰਡਰ ਖੜੀ ਕਰੀ ਬੈਠੇ। ਪਹਿਲਾ ਪਹਿਰਾ ਰਹਿਣ ਕਹਿ ਵਣ ਜਾ ਰਿਹਾ ਮਿੱਤਰਾ, ਹੁਕਮ ਭਇਆ ਗਰਭਾਸ, ਉਰਧ ਤਪ ਅੰਤਰ ਕਰੈ ਵਣ ਜਾ ਰਿਹਾ ਮਿੱਤਰਾ, ਖਸਮ ਸੇਤੀ ਅਰਦਾਸ, ਖਸਮ ਸੇਤੀ ਅਰਦਾਸ ਵਿਖਾਣੈ, ਉਰਧ ਧਿਆਨ ਲਿਵ ਲਾਗਾ, ਨਾ ਮਿਰਜਾਦ ਆਇਆ ਕਲ ਭੀਤਰ ਬੌੜ ਜਾਸੀ ਨਾਂਗਾ। ਉੱਥੇ ਸਿਮਰਨ ਕਹਿ, ਮਾਤ ਗਰਭ ਮੈਂ ਆਪਨ ਸਿਮਰਨ ਦੇ ਤੈ ਤੁਮ ਰਾਖਣ ਹਾਰੇ। ਜਦੋਂ ਨਿਵਾਸ ਹੋ ਜਾਏ, ਉਹ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਜੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਧਾਰੀਆਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਗੁਰਮੁਖੋ, ਜੇ ਉਸ ਬੱਚੇ ਦੀ ਪਰਵਰਿਸ਼ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਜਨਮ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ 10 ਮਹੀਨੇ ਮਾਂ ਬਾਪ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਜੀ ਘਰ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਉਹ ਗੱਲ ਨਾ ਕਰਨ ਜਿਹੜੀ ਵਾਸ਼ਨਾ ਸੰਯੁਗਤ। ਗੁਰਮੁਖੋ, ਉੱਧਰ ਕੁੱਖ 'ਚ ਬੱਚਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਮਾਈ ਪੱਬਾਂ ਜਾ ਕੇ ਨੱਚਦੀ ਹੁੰਦੀ, ਉਹਦੀ ਕੁੱਖ 'ਚੋਂ ਜਨਮ ਲੈਣ ਵਾਲਾ ਸੰਤ ਹੋਊਗਾ? ਮੈਂ ਇੱਕ ਦਿਨ ਕਿਹਾ ਸੀ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦਾ ਆਗਮਨ ਹੋਇਆ, ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਰਚਨਾ 'ਚ ਨਾ ਜੀ ਵਿਚਿੱਤਰ ਨਾਟਕ 'ਚ ਆਪਣਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਦਿਆਂ ਕਰਦਿਆਂ ਆਪਣੇ ਮਾਪਿਆਂ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ, ਅਤੇ ਵਿਆਹ ਤੋਂ 33 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ, ਇਹ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਕਥਾ ਕਰਕੇ ਗਿਆ, ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਾਂ ਚੇਤੇ ਕਰਾਉਣਾ ਵੀ ਕਿਤੇ ਭੁੱਲਤਾ ਨਹੀਂ ਗਏ। ਹਾਂਜੀ, ਉਹ ਚੌਰ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਸਨ, ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਇੱਕ ਮੌਲਵੀ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਉਹਨੇ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਆਇਤ ਕਿਤੇ ਜਾਣ ਬੁੱਝ ਕੇ ਅੱਗੇ ਪਿੱਛੇ ਬੋਲ ਦਿੱਤੀ ਅਤੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਉਹਨੇ ਸਿਰ ਮਾਰਿਆ। ਹੈਂ, ਉਹਨੇ ਦੂਜੀ ਵਾਰੀ ਠੀਕ ਬੋਲੀ, ਉਹਨੇ ਅੰਜ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਅਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਬੋਲ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਪਹਿਲਾਂ ਗਲਤ ਕਿਉਂ ਅਤੇ ਹੁਣ ਠੀਕ ਕਿਉਂ ਬੋਲੀ? ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਇਸ ਕਰਕੇ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸਾਂ ਵੀ ਮੈਂ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਕੋਈ ਸੁਣਦਾ ਵੀ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ। ਮੈਂ ਇਹ ਬੇਨਤੀ ਇੱਥੇ ਕਰਕੇ ਗਿਆ, ਜਿਹੜੇ ਸਿੰਘਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ
बत्ती तेती साल बाद जी व्याह तो 33 साल बाद गुरु गोबिंद सिंह का आगमन होता है। गुरु गोबिंद सिंह वर्गा सिर्फ इकला ही है जी, जड़ा असी पढ़ने ना वह प्रगट्यो मर्द गंबड़ा वरियाम इकेला। अकेले का अर्थ बड़ा डूंगा जे, अकेले का अर्थ है ना पहला ना हुण ना अगे, गुरु गोबिंद सिंह वर्गा कोई नहीं होना इस सृष्टि ते, सिर्फ इकला गुरु गोबिंद सिंह है। उन्हें इकेले दे अर्थ बड़े डूंगे आ जी, इकेले दा अर्थ एक वचन च नहीं करना, इकेले दा अर्थ सिर्फ गुरु गोबिंद सिंह, जिस वर्गा होर कोई नहीं जे सच्ची लो। किवें आए जदों क्या ना, अब मैं अपनी कथा बखानू तप साध जे बिद मोयानू, हेमकुंट पर्वत है जहां शब्द सिरिंग शोभित है तहां, शब्द सिरिंग तै नाम कहावा पंड राज जै जो कमावा, तै हम अधिक तपस्या साधी महाकाल काल का अराधी, ए विद करत तपस्या भयो द्वैते एक रूप होए गयो। हुण इथों तक तो अपनी गल कर रहे हैं, हुण अगली बेनती है जी, उधर मैं आए किया निवास, तात मात मुर अलख अरादा। मैं सिर्फ तुहानू एक बेनती करांगा, गुरु साहब दी यूरी च कहना, मेरीओ भैणो मतावो धीओ एक गल चेते रखो, कुख नू भाग लगे पूरा जोर ला दिओ, 9 महीने 10 महीने बंदगी, बंदगी वालिया दे जीवन कीर्तन। जदों बच्चा सह लैंदा, कि माँ जी नू पता नहीं, मैं गल्लां खुल के करनियां चाहना, उदों पता है माँ नू ते किन्ना चंगा उहदे सांवां विच अपने सांह मिला के वाहिगुरू जपो, उहदे तक सिमरन जाएगा सच्ची जी। जमदे सुख लई उदासी, मिथिहास कहिंदा है जमदा पुत्तर उदास हो गया, अष्टावक्र नू की होया, इसी मां दी कुख जी बोल पिया। मेरी फिर बेनती है, इत्थे तात मात मुर अलख अरादा, कल्ले पिता नहीं कहिंदे, मेरी मां ते बाप ने इन्नी भगती कीती, इन्ने तेज प्रताप वाला गुरु गोबिंद सिंह उस कुख च आ सकदा सी जिस कुख ने 33 साल बंदगी कीती। तात मात मुर अलख अरादा, बहु विधि योग साधना साधा, तिन जो करी अलाकी सेवा ताते पै प्रसन्न गुरु। ये फिर तुका सुनियो, तिन जो करी, इहदा मतलब मापिया की बंदगी किन्नी, मेरी मां बाप की बंदगी सुन वेख के, तिन जो करी अलाकी सेवा ताते पै प्रसन्न गुरु देवा, तिन प्रभ जब आए समझ दिया तब हम जन्म कलू में लिया। इत्थे महाराज याद रखो, ये गुरु गोबिंद सिंह की गल कर रहे हैं, जिहड़ा शब्द चल रहा वह गुरु गोबिंद सिंह दे दादे दा चल रहा, गुरु हरगोबिंद साहब दा, दोनों के बापू शहीद होए जी, दोनों के नाम गोबिंद, गुरु अर्जुन देव शहीद होते, गुरु हरगोबिंद साहब आते आ घोड़िया ते चढ़ते, कलगिया लाते, वंगार दिया हुकूमत नूं, चार जंगा लड़ते आ। गुरु तेग बहादुर साहब शहीद होंदा ते गुरु गोबिंद सिंह होंदा 14 जंगा लड़दा। दादा ते अग्गे भाजो मीरी पीरी की गल जे करनी है ना, ए, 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 एक कली सागी थोड़ा मीरी पीरी, आ शस्त्र अगे रखे, लोग डरते शस्त्र अगे रखन तो, पर मैं बेनती उदन करांगा। महाराज कहिंदे ने वाहिगुरु जी ने भेज दिता मेरे पुत्र नूं, सतगुरु सच है दिया भेज, ते मैं कल कहा सी बाबा बुढ़ा साहब ने लंघदिया कहा सी मां मैनू सन्मान दे चले हो, पर ये गुरु नानक साहब भेजन लगा। सतगुरु सच है दिया भेज, चिर जीवन उपजा संजोग, उधरै माहे आए किया निवास, माता कह मन बहुत विगास, कौन जमया जमया पूत भगत गोविंद का। वाहिगुरु जी इन फिर ध्यान नाल सुनियो, पृथ्वी चंद महादेव में जिक्र किया अगे भी, जिदन गुरु अर्जुन देव आते ने भट्ट कहते ने, उदन भी गोबिंद का भगत आया। गुर अर्जुन घर गुरु रामदास भगत उतर आयो, याद रखियो भगत शब्द का रौला पाई बैठा, भगत वह भगत शब्द से बड़ा उच्चा है। इथों तक गुरु नानक साहब न भगत गया, जन नानक भगत दर तुल ब्रह्म संसार, रब का भगत गुरु अर्जुन दे भगत आए, जमया पूत भगत गोबिंद का, प्रगटिया समय लिखिया तुरका, दसी बासी हुक्म बालक जन्म लिया। कहते 10 महीनों बाद पुत्र का जन्म होया। ये सतगुरु ने कहा गुरबाणी सखी गांदियां पईयां ने, वधी वेल बहु पीढ़ी चाली का जिक्र किया, अखीर ते कहा गुजी छन्नी नाही बात, गुरु नानक तुठा किन्नी दात।
उस अकाल पुरख ने कृपा की सानू पुत्र की दात दिती। पर इत्थे मेरी एक बेनती है, इत्थे हर गोबिंद नहीं लिखिया, जम्मिया पूत भगत गोबिंद का गुर बिलास कहिंदा है। फिर मेरी बेनती है, उदन उदाहरण दिती, जिस वक्त बाबा बुढ़ा साहब ने गंढा भनिया उस वक्त क्या सी पुत्र आवेगा उहदा नाम हर गोबिंद होवेगा। उंज इतिहास कहिंदा है घर पुत्र का जन्म होया, धन गुरु अर्जुन दे इन्ने प्रसन्न होए, उन्होंने पता किया मानवता के भले वास्ते एक खूह लवाया जिदे विच छे हल्टा चल दिया सन। छे हल्टा ना है तो छे हल्टा वो छोटा आप मझैलों वाले छाटा वो छाटा ही कहें है ना जी। छे हल्टा वाला खूह लवाया अपने पुत्र के आगमन की खुशी विच, वो छाटा साह बन गया। इधर माता गंगा जी अत दे प्रसन्न ने, बाबा बुढ़ा साहब वीर ने उन्होंने सुनेहा भेजा गया। मैं उस दिन बेनती की सी कल जी 1595 नूं गुरु हरगोबिंद साहब का जन्म होया, बाबा बुढ़ा साहब जी उस वक्त 90 साल दे हो चुके आ, 99 साल कह ली हाँ जी 90 साल दे ने। दास गए, सेवक गए, जाके क्या बाबा जी वधाई होवे, बड़े खुश सन। अजो की जी कहन लगे, गुरु अर्जुन दे माता गंगा जी दे घर साहबजादा जी आए, आप जी नूं याद किया है। धन बाबा बुढ़ा साहब जी वीर तो चल पैंदे आ, अत दे प्रसन्न। जदों पहुँचदे आ, इतिहास कहिंदा है बाबा बुढ़ा साहब जी दे हत्थां च, मैं तां वार वार कह रहा इहो जिहा सिख नहीं लभना होए जिन्हें अरदास कीती, सब कुछ किया। पर मैं जिस दिन आवेगो कि गुरु हरगोबिंद साहब की हयाती च बड़ियां रूहां गईयां, बाबा बुढ़ा साहब जी गए, भाई गुरदास जी गए, भाई बिधी चंद जी गए, माता गंगा जी गए, बाबा अटल जी गए, बाबा गुरदित्ता जी गए, किन्ने भावना वाले सिख परिवार विचों जी गए। महाराज जी नूं माता गंगा जी नेत्र सेजल सन, बाबा बुढ़ा साहब जी ने अपने हाथ च लै लिया, वेख के बाबा जी नाम। हुण इह गल चेते रखियो, जे गुरु ग्रंथ साहिब दा प्रकाश नहीं होया कि इह ना उठ के कह दे जी तो महाराज तों नहीं हुकमनामा लिया, अजे सरूप नहीं तैयार होया। बाबा बुढ़ा साहब जी ने हाथ च पकड़ के मत्थे ते हाथ ला के कहा, मेरा हर गोबिंद नाम रखियो ने, नाम रखिया गया धन गुरु हरगोबिंद साहब। संगतां वधाइयां देण आउण लग पईआं, चार चुफेरे खुशियां सन। पर गुरबाणी गाई जा रही सी, गुरमुखो कीर्तन हो रहे सन। उस वक्त बाबे पिरथी चंद नूं पता लगा, कुछ कहिंदे ने वधाई देण उहने कित्थे आउणा सी जी। उहदी घरवाली ने अज फिर कहा, मैं तां कह रहा क्योंकि इह गुरबाणी इस गल दी गवाही दे रही। उहने कहा, तेरा इह वी बोल झूठा निकलिया। ਘਰ ਹੈ ਜੀ ਕੀ ਬੋਲ ਝੂਠਾ ਨਿਕਲਿਆ? ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਕਿਹਾ ਸੀ ਜੇ ਮੈਂ ਸੇਵਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਿਆ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਮਿਹਰਬਾਨ ਹੀ ਗੁਰਿਆਈ ਦਾ ਮਾਲਕ ਬਣੇਗਾ, ਤੇਰੇ ਬੋਲ ਝੂਠੇ ਨਿਕਲੇ। ਤੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਸੈਂ ਕਿ ਨਾ ਇਹਦੇ ਘਰ ਪੁੱਤਰ ਨਾ ਧੀ ਕਿਸੇ ਨੇ ਜਨਮ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ, ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਮੇਰੇ ਸ਼ਰੀਕਾਂ ਦੇ ਘਰ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਜਨਮ ਹੋ ਗਿਆ। ਸੰਗਤਾਂ ਖੁਸ਼ ਨੇ, ਪ੍ਰਿਥੀ ਚੰਦ ਕਹਿੰਦਾ ਤੂੰ ਘਬਰਾ ਨਾ, अजे मैं जिउना हां, जन्म लै लिया तां किहड़ी गल मैं मार दियांगा। मैं जिहड़ी बेनती आप नूं करनी है, उहने सब तो पहला उस इतिहास विच उस दाई दा नाम फत्तो लिखिया है। उहने अमृतसर दाई सी जिहड़ी गुरु हरगोबिंद माता जी कोल भी जांदी सी, उसने उस दाई नूं खरीदिया। आप जी नूं पता होणा पहला दाइयां दुध जंघांदियां हुंदियां सन, पुराने समें से उन्हें फत्तो नूं खरीदिया पैसों च। उहदा संबंध भी चलो गुरु घर जांदी होवेगी, सेवा करदी होनी, सेवा ते की करां, चलो कम करदी होवे कुछ पैसे मिलदे होने। ते कुछ इतिहासकार कहिंदे ने गुरु हरगोबिंद साहिब बचपन वेले पहला दुध नहीं पीता कोई समां, किसे कहा भी किसे दाई नूं, पर आपां तां इतिहास दे नाल नाल बाणी चों। उस वक्त पिरथी ने कहा एक कम कर, किसे 200 कहा किसे 500 कहा, इहदा मतलब उहने सैकड़ियां च रुपये दिते। ਕਹਿੰਦਾ ਕੰਮ ਕੀ ਪੁੱਛਦੀ, ਕੰਮ ਕੀ? ਕਹਿੰਦਾ ਆਹ ਜ਼ਹਿਰ ਲੈ ਜਾ, ਅਰਜੁਨ ਦੇਵ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਦਾ ਵਾਲਾ ਹਵਾਲਾ ਕਰਕੇ, ਚਲੋ ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਸਤਿਗੁਰੂ ਕਹਿਣਾ, ਉਹਦੇ ਘਰ ਹੋਇਆ ਬੱਚਾ, ਤੂੰ ਇੱਕ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਆਪਣੇ ਸੀਨੇ 'ਤੇ ਆਪਣੇ ਅਸਥਨ 'ਤੇ
इस दुध नू ला दे, जहर नू ला देना। उस बच्चे नू सिर्फ कुछ समा ही, मैं कहना मिंट शब्द तो बहुत वड्डा सी जी, सिर्फ एक बारी ओदी जीभ नाल जहर लगना चाहिए, ओदी मौत होगी। जो तू कहेगी मैं तेरा घर भर देंगा, जो तू कहेगी। ये फतो गई जी दाई, उत्थे जाके ने असीस दिती माता जी नू, वाहिगुरु ने जाके बधाई दिती कि बधाई होवे तुहाडे घर पुत्तर ने जन्म लिया। ये जन्म तो बाद दी घटना, उस वक्त खड़ावी सी दाई सी जी, भरोसा सी, उन्हूं पकड़ा दिता, वो वक्री लै गई। छोटे ने बाल हरगोबिंद साहिबजादा जी, उस वक्त वो अपना दुध चिंगाण लगी। इतिहास कहिंदा गुरु हरगोबिंद साहिब मुख नहीं खोलदे, बालक हरगोबिंद मतलब वरता सतगुरु ने ना साड़ दिता, मुख नहीं खोलदे, जोर ला रही है। इन्नी देर नूं रोन लग पए, मुख नहीं खोलिया, दुध नहीं पीता। माता गंगा जी आउंदे ने, क्यों रो रहा है? ये कहिंदे मैं दुध पियाना चाहनी है, दुध पीनी नहीं। रब की खेड ऐसी वापरी, वो जिहड़ा लाया होया जहर सी, वो जहर इन्ना तेज सी वो सुराख राही उहदी बॉडी भी चला गया। क्या है तां सुराख सी जो दुध निकलना ना, इहनू शलीलता च ना जायो, हाथ जोड़ के बेनती है। उस जहर ने इन्ना असर किया, गुरु हरगोबिंद साहब नूं ते माता गंगा जी ने पकड़ लिया, चुक लिया। इको दम उहदे चक्कर आया, जमीन ते डिगी, तड़फन लग पई। माता जी ने पूछा होया कि, उन्हें मर्दी ने इशारा करके कहा मैं पाप करके चली हाँ, मैनू पृथ्वी चंद ने जहर दे के भेजा सी, मैं जहर ला के बच्चे नू खत्म करना चाहती सी, बालक नू खत्म करना चाहती सी। इन्हें तो दुध पीता नहीं, पर इस जहर नाल मेरी मौत होने लगी है। याद रखियो उस दाई की मौत हो गई सी, फतो दाई मर गई। पृथ्वी चंद उन्हें फिर भी सबर नहीं आया, उन्हें दूसरा काम की किया। इधर गुरु हरगोबिंद साहब जी वड्डे होन लग पे, शरीरक तौर पर भी डील डोल पहले ही बहुत वड्डा सी जी, उन्हां वर्गा तो कद किसी का 3 घंटे घोड़ा नहीं सी कढ़ सकता जी। आ जिहड़ा महाराज का चोला पिया कढ़ाणी, मैं सिर्फ इन्ना ही कि मैं एक दिन पढ़ रहा सा, 42 इंच गुरु हरगोबिंद साहब की बाँह है, कपड़ा बाँह का अगे हाथ भी है। धन गुरु हरगोबिंद साहब, इधर पृथ्वी चंद फिर तड़फदा पिया, उहदी घरवाली फिर कहिंदी है। ते एक मैं तुहानूं बेनती करदे आ, याद रखियो रब मेहर करे किसी नूं हलका कुत्ता ना वड़ जाए, ते कुत्ता हलक ना जाए। जिस बंदे दे अंदर लालच आ गया ना, आपां कई वारी कहिंदे आ फलाना बंदा गुरुद्वारे, याद रखियो जिहड़ा बंदा लालची हो गया, जिस मां ने जन्म दिता उहदा वी बुरा करन तों नहीं हटदा। खे लोभा लंपट संग सर मोर है, अनक लहरी कालोल ते तावंत जिया बहु प्रकारंग, अनक भांत बहु डोल ते नच मित्रंग, नच इष्टंग नच बांधव नच मात पिता तब लज्जिया, मित्र इस्त्री पुत्र गुरमुखो। जन्म देण वाले मापियां नूं लालची बंदा धोखा दे जांदा। लालच ऐसी चीज है, उहदे अंदर लालच सी गद्दी मेरे पुत्र नूं मिलनी चाहीदी है। उहने फिर दूसरा काम की किया, उन्हें एक सपेरा आया अमृतसर, उन्हूं गंढ लिया। उन्हूं कहिंदा जी तेरा सप डंग भी मारदा है? वह कहिंदा मेरे कोल इहो जिहे सप भी हन जिहड़े डंग मारदे। कहिंदा पैसिआं नाल घर भर देंगा, एक काम तैनूं करना पएगा। कहिंदा दसो। कहिंदा मेरा भतीजा मेरे भरा दा पुत्तर है, अजे छोटा जिहा है। वैसे ये घटना 2.5-3 साल की होनी है जी, ये महाराज उदों हो चुके आ इन्नी उम्र दे। मैं 3 साल के करीब तो हुशियारटे साहब का रहिंदा जिक्र भी आउंदा। कहिंदा भी एक काम कर, उहदे घर जाई, वह न्याणा जिथे बच्चा बाहर खेडदा होगा ना, सप वो लैके जाई, एक बारी उहनूं डंग मरवा दे, उहदी मौत होगी। जो मूंह मंगेगा तेरा घर भर देंगा। मैं सिर्फ अज घटना का जिक्र कर रहा, कल मैं बेनती करनी है जिन्हों रखण वाला रब होवे उहनूं तत्ती वाह भी नहीं लगती। जिसनू तू रखवाला मारा तिस कौन। उन्हें सपेरा लै गया जी सप, जिथे बालक हरगोबिंद साहब जी खेड रहे सन ना जी, इन्हें जाके उत्ते सप छड़ दिता। तो महाराज खेड दे आए, सप जिहड़ा है तुरदा अगे आ रहा है, रेंगदा होया।
उन्होंने असी हूने डंग मारिया बच्चा बच्चे की मौत हो गई। धन गुरु हरगोबिंद साहब एकोदम झुक के उसकी सिरी पकड़ ली। इतिहास कहता है छोटी उम्र च उसकी सिरी पकड़ ली, सप जिहड़ा वह तड़फन लग पिया। महाराज गुरु हरगोबिंद साहब मुस्कुरा लग पे, उस सप की सिरी हत्था न मल के उन्हें खत्म कर दिता। सपेरे नूं जदों झिड़किया गया उन्हें दस दिता असल च जहरीला सप ली मैनु पृथ्वी चंद ने भेजे, मैं तां लै के आया। महाराज ने कृपा की सप तो भी बचा दिता। इस तो बाद तीजी घटना की वापरी, गुरु हरगोबिंद साहब महाराज जी बुखार चढ़ गया। एक दिन ताप का जिक्र बाणी चाहता है जी, वड्डी आरजा हरगोबिंद की असी पढ़ने सारे। जदों बुखार चढ़िया इस ताप दे नाल चेचक निकल आई जिन्हों शीतला कहिंदे आ। मैं एक बेनती करांगा, कई इतिहासकार ने ईवन के कवि संतोख सिंह ने जिथे गल गलत ते गलत है ये लिखिया जी, माता कहिंदे सन ना जो अपने पिंडां च भी कहिंदे सन भी शीतला निकल आई, जिवें कोविड च क्वारंटीन करदे सन ना सच्ची मुची जिन्हों शीतला निकल उन्हों बाहर नहीं सन निकल देंदे हुंदे, अंदर बड़े यार वो फिर देवी दे जाना कच्ची लस्सी चाढ़नी उन्होंने बना दिता जी। जो शीतला निकली तो माता जी तो गुरु साहब उत्थे देवी पूजन नहीं, गुरमुखो मेरी हाथ जोड़ के बेनती गुरु ग्रंथ साहब शब्द के शीतला ठाकर खाई भी है दूसरा भी शब्द मैं अर्ज करना। महाराज नू चेचक निकल आई, पृथ्वी चंद ने फड़ चा मारी घर आके कहिंदा वेख्या साडे बचना ताकत, सपेरे तो बच गया, दाई तो बच गया, खून नहीं बचता, हुण शीतला प्रगट हो गई है, जां तां बच्चे दियां अखां खत्म हो जाणगियां या अंग खत्म हो जाणगे जां उहदी मौत हो जाएगी, हुण बचना नहीं उहने। महाराज सच्चे पातशाह माता गंगा जी लैके आए गुरु अर्जुन देव जी कोल, क्योंकि ताप दा बहुत जोर सी। महाराज बालक साहबजादा जी बोलदे कुछ नहीं, सतगुरां ने कहा गुरु गुरु जपो, परमेश्वर जपो, पार ब्रह्म परमेश्वर ने कृपा की जी। कुछ दिन नेत्र बंद रहे, असी मनीए इस गल नूं अख चीज तुहानूं पता है असर कर जांदी है बीमारी, नेत्र बंद रहे, सतगुरु गोद च लै के माता जी कोल बैठ के नाले सीस ते हथ रखदे आ, नाले शब्द बाणी पढ़दे आ। वाहिगुरु जी की कृपा हुई, ताप भी चला गया, ताप घट गया, गुरु हरगोबिंद साहब ने नेत्र खोले, गुरु अर्जुन देव ने शुकराने भी शब्द उचारण किया। वो शब्द है नेत्र प्रगास किया गुरदेव, भरम गए पूर्ण पैसे। ये अर्थ मैं फिर बेनती करांगा प्रोफेसर साहब सिंह होना नहीं किए जी, उन्होंने अपने ढंग नाल किए, क्योंकि चेचक अखां ते बहुत पैंदी है। नेत्र प्रगास किया गुरदेव, कहिंदे अकाल पुरख वाहिगुरु जी ने कृपा की मेरे बच्चे हरगोबिंद दे नेत्र खुल गए। वेखो हुण जिहड़े अचोखा ब्रह्म ज्ञान झाड़ने ना, ये अरदास नहीं करनी चाहिए, ये नहीं करनी चाहिए, वो गुरमुखो मैं उस दिन भी कहा किन्ने शब्द ने जिहड़े गुरु हरगोबिंद साहब जी नूं चढ़ी हुई लगे हुए ताप नाल शुकराने दे उचारण किए, मेरे बच्चे नूं रख लो, मेरे बच्चे नूं बचा लिया, ये लोहड़ा गुरु उभारिया, बड़े शब्द ने ऐसे, बच्चा मेरा बचा लिया। इहदा मतलब कि सिख नूं गुरु ग्रंथ साहब अगे अरदास करन दईए, गुरु अगे बेनती करन दईए, क्योंकि ये दुख ते सुख नूं केवल गुरु ने ही सुनना है। महाराज सच्चे पातशाह धन गुरु हरगोबिंद साहब नूं गोद च लै के नेत्र प्रगास किया गुरदेव, भरम गए पूर्ण पई सेव, शीतला ते रख्या बिहारी, पार ब्रह्म प्रभ कृपा धारी। कहते वाहगुरु जी कृपा की शीतला तो बचा दिता। नानक नाम जपै सो जीवै, साध संग हर अमृत पीवै। महाराज कहते वाहगुरु जी ने बता दिता। बालक हरगोबिंद साहब जी खुश ने, उधर पृथ्वी दे घर कलेश पिया, हाय की बनेगा। मैं एक बार बेनती की सी, इस दुनिया च लोग अपने दुख तो इन्ने दुखी को नहीं जिन्ने दूजे दे सुख तो दुखी ने, सच्ची गल। अपनी सुकी रोटी तो दुखी कोई नहीं पज जाती है, दूजे की परौंठी नहीं देखी जाती, सच्ची लै। इस करके बाबा फरीद ने कहा कि रुखी सुकी खाए कै ठंडा पानी पियो, देख पराई चौपड़ी ना तरसाए जीव, का मतलब यह सी। पृथ्वी चंद ने अखीर ते जदों कुछ नहीं दसिया, फिर इन्हें एक ब्राह्मण खड़ावा सी उन्हूं गंढिया, उन्हूं कहिंदा जी
तेनू पैसे गल तो पैसे दी सी ना, लालची है तेनू पैसे देंगा, पर एक काम कर तू गुरु अर्जुन देव जी दे बच्चे नू खड़ाना है, जेड़ा जहर दाई नू दिता वो ही उन्हू दिता। यह भी शब्द है जी गुरु ग्रंथ साहब च। भाई साहब नू पता है मैं सिर्फ एक एक तोखा हवाले दे जाना, क्यों जी कहिंदे के दही च मिला के इनू प्या दही खवा दही दही ओदी मौत ते तेरा घर वस जाऊगा। वो गुरमुखो मैं कई सोचना बंदा कितों तक डिग जाता है, पर गुरु अर्जुन देव ने किसी भी शब्द च नहीं किया। इतों तक कुछ विद्वान भी कहने बुखार चढ़ता है तो महाराज कहने राख लियो भाई मेरे को, एडो वड्डी निर्माणता। जेडे तत्ती तवी ते बैठे बद सीस नहीं देंदे भरा नूं की बद सीस देंगे। ब्राह्मण तैयार हो गया, इन्हें दही वो जहर वाली पुड़ी कह लां जां जहर लै लिया, धन सतगुरु गुरु अर्जुन देव दे घर चला गया। बाल घर गोबिंद साहब खेडदे सन, खिडावा सी जी, इहदा मतलब इह खिडावा उस घर च होवेगा तां ही है ना। वह दही लै लिया माता जी तो, दही दे विच जहर घोल दिता तो वखरा लै गया। गुरु हरगोबिंद साहब जी नूं दही खवाना चाहता, महाराज नहीं खा रहे। वो धक्के नाल महाराज जी दे मुख नूं दही लांदा भी दो चार फुटियां इहदे मूँह चलिया जाण। सतगुरु उच्ची उच्ची बाल अवस्था विच उच्ची उच्ची रोन लग पे, इतिहास ही कहिंदा उच्ची उच्ची रोन लग पे। इन्नी देर नूं गुरु अर्जुन दे माता गंगा जी ने सुनिया भी बालक क्योंकि पहला खले खो चुके ने, ये उच्ची रो क्यों रहे ने, उच्ची पुकार क्यों रहे ने। जा के देखिया वो बामण धक्का कर रहा सी गुरु अर्जुन देव जी दे पुत्तर नूं दही खवाण लई। महाराज जी ने कहा की कर रहे हैं, याद रखियो इक्को दम उहदे हथ कंब गए, कहिंदा मैं दही खवाना चाहना, ये खा नहीं रहा। पर गुरु हरगोबिंद साहब खा नहीं सन रहे, वह धक्का कर रहा सी। गुरु अर्जुन देव जी ने देखिया भी दही का रंग कहो जिहा, कोल कुत्ता सी उस कुत्ते नूं दही चा पाया, कहिंदे दही दी फुटियां खाण दी देर सी कुत्ते दी मौत हो गई, कुत्ता मर गया। जो कुत्ता मरिया उंज इतिहासकार कहिंदा है गुरु ने असीस दित्ती उहदी रूह नूं, कुत्ता मरन दी देर सी, उधर कुत्ता तड़प के मारिया है, इधर ब्राह्मण दे ढिड विच इक्को दम सूल उठिया, यह जमीन दे उत्ते तड़फन लग पिया। जदों हाय हाय करदा मूँह चो झग निकले पई, ये गुरु हरगोबिंद साहब नूं जहर पियाण आया, इहदा मूँह सारा झग नाल भरिया तड़वे पिया। महाराज जी ने कहा दस सच दस तू किवें आया, उहने कहा मैनूं बख्श दिया जे, मैं पाप करन तुरिया पैसों की खातर तुहाडे भरा ने मैनूं कल्लिया है। उत्थे फिर गुरु अर्जुन देव ने खलो के शब्द उच्चारण किया, पुत्र वल वेख के लेप ना लागो तिलका मूल। मैं तां कहा भी साखियां सट्टण वालियां नहीं, जिहड़ियां जिहड़ी इतिहास गल कर रहा, कहिंदे मैनू मेरे पुत्र नूं रती मात्र भी असर नहीं होया। लेप ना लागो तिलका मूल, दुष्ट ब्राह्मण मुआ होए कह सोल। उत्थे दुष्ट शब्द वरत्या, दुष्ट ब्राह्मण भैड़ी बिरती वाला, उहदे ढिड्डे सोल उठिया, पर हर गोविंद नवान रोआ है। मैं बेनती करांगा कल नूं गुरमुखो जे वाहिगुरू रखण ते आ जाए फिर किसी की की ताकत की समर्था। कल नूं क्योंकि समा मैं तुहाडा ज़्यादा लैना पिया दलजीत सिंह जी, बाद च ना कुछ किया जे अच्छा, ते नाले मैं लेट पूरा करना पिया, दो तीन साल नहीं आए है ना, ते मैनू के मैं हजदा डॉक्टर साहब चलो मैं जाग जाएगा, मैनू कहिंदा लोग न्यूजीलैंड तो अमरीका नूं, अमरीका तो न्यूजीलैंड नूं तुरिया जाना। मैं कहनी उत्थे कोई प्यार वालियां रूहां मैनू आवाज़ां मार रही, आओ गुरु हरगोबिंद साहब बड़े बख्शिंद ने, उन्हां तो कदी कोई खाली नहीं किया, झोलियां भरते ने अज भी भरते हैं।